بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام الحمدللہ ہم کورس 3 کے اسباق مکمل کر چکے ہیں اور آج انشاءاللہ ہم فائنل ریویژن کریں گے پورا کورس 3 انشاءاللہ گو تھرو کریں گے تو اس میں ہمارے پاس جو ریویژن کا طریقہ ہے وہ یہ ہوگا کہ جو قرآن والا پارٹ ہے یعنی جس میں آیات ہیں اور ان کے شرح وغیرہ ہے اس کو ہم یہاں پر ابھی ڈسکس نہیں کریں گے وہ آپ لوگ پرسنل سٹڈی کر لیں اور اس کو جو ہے وہ ذہن نشین کر لیں اور جو ٹیبلز ہیں ان ٹیبلز کو ہم دہرائیں گے ون بائی ون اور پھر اس کے علاوہ کوئی آپ کے کوسچنز ہوں تو وہ کوسچن لے لیں گے ٹھیک ہے جی اس کے علاوہ اگر کوئی اور بات ہوگی تو وہ ہم انشاءاللہ اینڈ پہ ڈسکس کر لیں گے اور آج کی ریویژن کے بعد انشاءاللہ آپ کو ایک سیمپل کوئز بھی بھیج دیا جائے گا فائنل سیمپل کوئز تو آپ کو پریکٹس کے لیے جو ہے وہ مٹیریل ہوگا آپ پریکٹس کر لیں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ فائنل کوئز کس طریقے سے سوالات ہوں گے ٹھیک ہے جی تو بغیر کسی لمبی چوڑی تمہید کے آئیے ہم شروع کرتے ہیں ہم نے یہ کورس شروع کیا تھا کورس 3 کورس 2 کے بعد اور کورس 2 میں ہم نے پڑھے تھے 3 حرفی صحت کورس 1 میں ہم نے 3 حرفی صحت مند افعال پڑھے تھے 3 حرفی صحت مند افعال ہم نے پڑھے تھے QC1 میں پھر 3 حرفی کمزور افعال پلس حمزہ والے پلس ڈبل حروف والے یہ ہم نے پڑھے تھے کورس 2 میں اور کورس 3 میں ہم نے پڑھے ہیں مزید فی ہی اور یہ دونوں طرح کے ہم نے پڑھے ہیں صحت مند بھی اور کمزور یا ڈبل والے بھی کمزور حمزہ والے اور ڈبل حروف والے یہ سارے ہم نے کورس 3 میں پڑھے ہیں QC3 میں تو شروع کرنے سے پہلے سب سے پہلے ہم یہ جانیں گے کہ مزید فی ہی کیا ہوتا ہے تو مزید فی ہی کی ایک سادہ تعریف یہ ہے کہ عربی زبان میں عام طور پر جو افعال ہوتے ہیں افعال کا مادہ یعنی جو اس کے روٹ لیٹرز ہیں وہ 3 حروف پر مشتمل ہوتا ہے تو اگر وہ ماضی فعل ماضی کے پہلے فعل میں صرف 3 حروف ہوں تو یہ سمپل 3 حرفی فعل کہلائے گا ٹھیک ہے جی ہم اس کو کہیں گے یہ 3 حرفی فعل یا آپ کو گرامر کی بکس میں اس کا نام ملے گا ثلاثی مجرد ثلاثی کا معنی کہ اس میں 3 حروف ہیں اور مجرد کا معنی یعنی یہ خالی ہے کسی بھی کی زیادتی سے اس میں کوئی ایکسٹرا حروف شامل نہیں ہوئے یا کسی حرف کو ڈبل نہیں کیا گیا شد وغیرہ لگا کر
तीन हरूफ पर मुश्तमिल होंगे तमाम अफाल मोस्टली, ऑलमोस्ट तकरीबन 90% अफाल जो है वो उनका मादा और रूट लेटर्स में तीन हरूफ होंगे। और अगर वो तीन हरूफ ही सिर्फ हमें नजर आ रहे हैं फेले माजी के पहले लफ्ज में, फेले माजी के पहले लफ्ज से मुराद फतहा, नसरा, दरबा, समीहा, काला, दआ, हदा, खशिया, रदिया, अमारा, अखदा, वल्ला, वन्ना, इन सब के अंदर हमें जो पहला लफ्ज है टेबल का उसके अंदर हमें सिर्फ तीन हरूफ नजर आ रहे हैं। तो सिर्फ तीन हरूफ नजर आ रहे हो तो इसको हम कहते हैं तीन हरफी फेल, या टर्मिनोलॉजी के मुताबिक चलें तो आपको बुक्स में मिलेगा सुलासी मुजर्रद। मैंने बताया कि सुलासी से मुराद ये कि इसके मादे में तीन हरूफ हैं जो इसके एक्चुअल रूट वर्ड्स हैं, और जो उसका असल है वो उन तीन से जो है वो बना हुआ है, और उसके अलावा इसमें कोई ज्यादती नहीं की गई है। तीन हरूफ इसके असली मौजूद हैं और इसमें किसी किस्म की कोई ज्यादती नहीं की गई। ठीक हो गया जी। और लेकिन अगर माजी के पहले लफ्ज में, फेले माजी के, अगर फेले माजी के पहले लफ्ज में तीन हरूफ से ज्यादा हो तो जो उसके मादे के अल्फाज हैं, मादे के हरूफ, के अलावा जो हर्फ ज्यादा होता है उसको तमाम अल्फाज में शामिल किया जाएगा। मसलन असलमा था तो मादे के हरूफ थे सीन, लाम और मीम, और एक हमजा ऐड हो गया असलमा हमजा, तो ये हमजा अगले सारे अल्फाज में आ रहा है। असलमा, असलमु, असलमता, असलमतु, असलमतुम, असलमना, इन सब में इस्तेमाल हो रहा है। ठीक है जी। और जो है वो इसको नाम दिया गया है कि सुलासी मजीद फीही, जो हमने इस कोर्स में पढ़ा है, जो हमारा इस कोर्स में टॉपिक था, इसको नाम दिया जाता है, सॉरी, सुलासी मजीद फीही। सुलासी से मुराद ये कि इसके असली हरूफ तीन हैं, और मजीद फीही से मुराद ये कि इसमें कुछ इजाफा किया गया है। हमने ज्यादा का टेबल पढ़ा है, ज्यादा का माना जाइद जो ज्यादती करने वाला है, और मजीद जिसको ज्यादा किया गया है, तो मजीद उन माना ज्यादा किया गया, फी ही इसमें असली हरूफ तीन थे और उन तीन हरूफ के ऊपर इसमें कुछ ज्यादती भी की गई है। तो ऐसे जो है वो अल्फाज हैं उनको कहा जाता है सुलासी मजीद फी ही। तो सुलासी मजीद फी ही के जो है वो काफी सारे टेबल्स आते हैं आम ग्रामर की किताबों में, लेकिन हमने इस कोर्स में जो पढ़े हैं, क्योंकि हमारा फोकस अंडरस्टैंडिंग ऑफ कुरान है, तो कुरान में सुलासी मजीद फी ही के सिर्फ आठ टेबल इस्तेमाल हुए हैं, तो हमने उन्हीं आठ पर फोकस रखा है। और वो आठ टेबल्स जो है वो हमने एक जुमले की सूरत में याद किए, जो हमने हर लेसन में दोहराया, और वो थे तालीम यानी अल्लामा, मुहासबा यानी हासबा, इस्लाम यानी असलमा, इख्तलफ, इख्तिलाफ यानी इख्तलफा, इस्तिगफार यानी इस्तगफरा, तदब्बुर यानी तदब्बरा, तदारुस यानी तदारसा, और इनकलाब यानी इनकलाबा। और हमने इसको जुमले की सूरत में याद किया है, तालीम और मुहासबा की इस्लाम में बड़ी अहमियत है, इख्तिलाफ मत कीजिए,
इस्तिगफार कीजिए, कुरान में तदब्बुर कीजिए और आपस में इसका तदारुस कीजिए ताकि अल्लाह की जानिब बेहतर हो इनकलाब। ये हमने जुमले की सूरत में इसको याद किया था। तो पहला टेबल जो हमारे पास आया था इस कोर्स में वो था अल्लामा का, और इसमें जो दरमियान वाला हर्फ है इसके ऊपर जो लगी हुई शद है ये इस इजाफे को बयान कर रही है कि असल में ये मादे के हरूफ थे आइन लाम और मीम, लेकिन इसमें इस लाम के साथ एक लाम और ऐड कर दिया गया, तो ये जो दूसरा लाम ऐड हुआ है ये इजाफा है। तो हमने इस दो लाम एक हरूफ वाले जब दो एक जैसे हरूफ जब इकट्ठे आ जाएं, तो हमने क्यूसी टू में भी देखा था कि डबल जब हर्फ आ जाता है तो उसको आपस में मर्ज कर दिया जाता है और उसके ऊपर शद डाल दी जाती है, जैसे हमने गन्ना और गल्ला में किया था। तो यही सेम काम हमने यहाँ पर भी किया, असल में आइन लाम लाम और मीम हो गए थे, तो लाम दो दफा इकट्ठे आ गए तो हमने लाम को शद की सूरत में किया और फिर इस शद को हम पूरे टेबल में लेकर साथ चल रहे हैं। तो आइए हम टेबल दोहराते हैं। अल्लामा का, अल्लामा का टेबल हमने बनाया था, अल्लामा उसने सिखाया, हमने इससे सुलासी मुजर्रद में टेबल पढ़ा था आलिमा, आलिमा का माना उसने जाना और अल्लामा का माना उसने सिखाया, किसी दूसरे को पढ़ाया, किसी दूसरे को सिखाया। तो अल्लामा और ये शब्द जो लाम की है इसको हम पूरे टेबल में लेकर चले हैं, तो हम इसकी प्रैक्टिस कर चुके हैं, मेरे साथ साथ दोहरा ले। अल्लामा अल्लामा, यहाँ पे एक क्वेश्चन है जी सर, वर्क बुक में जो पहला क्वेश्चन है ना वो यही है कि अफाल के मुख्तलिफ सीगों के आखिर में हरूफ क्यों बढ़ाए जाते हैं, व्हाट्स द मेन रीजन, ये कहीं पे स्पेसिफिकली मेंशन नहीं है बुक में। अच्छा, वो जो आखिर में इजाफा किया जाता है वो उस इजाफे से मुराद उसके जो है वो काम करने वाले को बताना है, ठीक है जी। वो जो आखिर में इजाफा किया जाता है वो इजाफा उसी तरह का आता है जिस तरीके से जो है वो हम शुरू से पढ़ते आ रहे हैं, जैसे फालू जमा बताने के लिए था, फालता मुखातब बताने के लिए था, फालतू मुतकल्लिम अपनी बात करने के लिए था, फालतुम मुखातब जमा तुम, ये जो वो सवाल है वो जो आ गया जमा में फालू के आखिर में, और ता आ गया तू आ गया तुम ना, ये उस इजाफे की बात हो रही है। उसका हम जवाब सिंपली ये लिख देंगे कि ये इजाफा काम करने वाले को बयान करता है। अच्छा, और सेकंड सर क्वेश्चन है कि मजीद फी हा किस तरह के अफाल को कहा जाता है। मजीद फी ही, जैसे अभी मैंने बताया, मजीद फी ही उन अफाल को कहा जाता है कि जिनके तीन हर्फी मादे के साथ कुछ ज्यादती की जाए, ठीक है, कुछ हरूफ एक्स्ट्रा ऐड कर दिए जाएं, तो ऐसे हरूफ को मजीद फी ही कहा जाता है। शुक्रिया जी, जज़ाकल्लाह। अच्छा जी, अब शुरू करते हैं अल्लामा से। अल्लामा, अल्लमु, अल्लमता, अल्लमतु, अल्लमतुम, अल्लमना, युअल्लिमु, युअल्लिमूना, तुअल्लिमु, उअल्लिमु, तुअल्लिमूना, नुअल्लिमु। ये टेबल्स, एक्सक्यूज मी, ये टेबल सामने नहीं आ रहा है, बस ये ऐसी जी, ये जुबानी कर रहे हैं हम। अच्छा जी, आप लोग भी जुबानी करें बुक्स बंद करके ताकि आप लोगों के जहन में बैठे, क्योंकि आगे आप लोगों ने करना है क्विज, तो क्विज में फिर ताकि आपको आसानी रहे करते हो, ठीक है। अल्लिम, अल्लिमु, ला तुअल्लिम, ला तुअल्लिमु, मुअल्लिम, मुअल्लम, तालीम, हुआ अल्लमा, हिया अल्लमत, हुआ युअल्लिमु, हिया तुअल्लिमु। और अल्लामा के बाद इसके साथ मिलता जुलता हमने एक और टेबल देखा है, वो अगर कोई आपने से करवा दें, बाकी लोगों को भी बुक्स अपनी बंद रखिए ताकि आप लोगों का जो है वो अभी से फौरन जो है ना वो हो जाए पूरा पूरा। अल्लामा की तरह हमने दूसरा टेबल किया था सब्बाहा का,
सबहा के पैटर्न पर मैं यहाँ से नाम बताता हूँ, तो मैं जिसका नाम लूंगा वो पूरा टेबल वो दोहराएंगे, बाकी सारे लोग उनके साथ मिलकर दोहराएंगे। ठीक है जी, तो पहला नाम यहाँ पर आ रहा है मेरे सामने जी, हसन आमिर। तो हसन आमिर साहब अपना माइक ऑन कीजिए और सब बहा का पूरा टेबल सबके सामने सबके साथ मिलकर दोहरा दीजिए। हसन आमिर। अब वो आपका नाम है हसन आमिर, आप बताएं, मैंने आपके लैपटॉप पे किया हुआ है। याकूब गाजी का नाम है, याकूब गाजी। कौन से उससे करना है जी फिर? सबहा का पूरा टेबल जी। सबहा, सबहु, सब, सबहता, सबहतुम, अमर क्या आएगा? मुझे एक वजाहत यहाँ चाहिए। मैं आज तक इस बात में क्लियर नहीं हो सका कि जब हम ये कहते हैं कि इस फाइल के आगे मफूल नहीं, नहीं हमने डैश लिखनी है, कि इसका किसी पर असर नहीं पड़ा, इस असर वाली बात को जरा थोड़ा सा वाजे कर दें, क्योंकि ये ताकि 100% हमें पता हो कि इसका मफूल है इसका नहीं। सही। अच्छा देखें, जो काम, दो तरह के काम होते हैं। एक काम वो होता है कि जब कोई आदमी वो काम करता है तो उसके काम का असर कोई थर्ड पर्सन सेकंड पर्सन कबूल करता है। मसलन इसी को ले लें, सबहा। तो सबहा का माना है उसने तस्बीह की। तो सबहा के काइंडली अपने माइक्स म्यूट कर लें प्लीज। सबहा में आएगा सबहा उसने तस्बीह की, तो क्वेश्चन आएगा कि उसने किसकी तस्बीह की। तो हम बता सकेंगे कि सबहा खालिदुन अल्लाह, खालिद ने अल्लाह की तस्बीह की। तो खालिद तस्बीह करने वाला है, अल्लाह वो जात है जिसकी तस्बीह की गई है। तो अब ये सबहा तस्बीह वाला फेल ऐसा है कि इसका असर किसी दूसरी जात पर पड़ रहा है, ऐसी सूरत में हम उसका इसम मफूल लाएंगे। मुसब्बिहुन भी आएगा, मुसब्बहुन भी आएगा, लेकिन कुछ फेल ऐसे होते हैं कि जिसका असर कोई दूसरे पर नहीं पड़ता, बल्कि ये इंसान का जो काम कर रहा है उसका असर भी उसी पर आता है। मसलन हमने एक टेबल किया है तदब्बरा, उसने गौर किया, ठीक है, या हम इसको तदब्बरा से ज्यादा बेहतर अंदाज में समझ सकते हैं, हम कहें तजक्करा। तजक्करा से, तजक्करा का माना है उसने नसीहत हासिल की। तजक्करा उसने नसीहत हासिल की। तो अब नसीहत हासिल करने वाला हो गया मुतजक्किर, मुतजक्किर नसीहत हासिल करने वाला। और मुतजक्कर जो होगा इसका तर्जमा भी हम करेंगे, वो जिसने नसीहत हासिल की या वो जिसको नसीहत की गई। तो एक्चुअली नसीहत हासिल करने वाला और जिसको नसीहत हासिल हुई, ये दोनों एक ही है। तो जब एक ही होंगे तो ऐसी सूरत में डैश आ जाएगा इसम मफूल। जब किसी मतलब काम करने वाले के अलावा किसी और पर उसका असर जा रहा हो तो फिर हम उसका जो है वो इसम मफूल यूज करते हैं। और जब हम उसका असर किसी दूसरे पर ना जा रहा हो बल्कि काम करने वाला खुद ही उसका असर भी कबूल कर रहा हो तो फिर हम उसका इसम मफूल यूज नहीं करते। और ये सारी जो तफसील है ये सिर्फ इस्तेमाल और यूजेज के एतबार से, यानी
तजक्कर से मुतजक्किर और मुतजक्कर इस्तेमाल नहीं होता बोलचाल में या लिखने में, कहीं यूज नहीं किया जाता अरबी में। बाकी आपके पास एक पैटर्न मौजूद है, मुतजक्किर से इस्म मफूल मुतजक्कर बनता है, तो अगर पैटर्न को देखा जाए तो बनाया जा सकता है, लेकिन चूंकि इस्तेमाल नहीं होता तो इसलिए हम उसकी प्रैक्टिस नहीं करते, क्योंकि इस प्रैक्टिस का कोई फायदा नहीं है। हमने कहीं पर ना हमें कहीं कुरान में नजर आएगा, ना कहीं हमें हदीस में नजर आएगा, इसलिए हम उसकी प्रैक्टिस ही को छोड़ देते। ठीक है जी, तो इसके लिए बनाया जा सकता है लेकिन इस्तेमाल ना होने की वजह से हम छोड़ देते। ठीक है जी, अच्छा जी, दूसरा टेबल था हासबा। तो जो बुक में पूरे लिखे हुए हैं वो तो मैं दोहराऊंगा, और जो बुक में सिर्फ छह चाबियों की सूरत में लिखे हुए हैं वो मैं आप लोगों से करवाऊंगा। तो एक मैसेज तो मुझे आ चुका है कि आई कैन नॉट रिपीट द टेबल्स, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि मजीद ऐसा मैसेज मुझे नहीं आएगा इंशाल्लाह। ठीक है जी, जी दूसरा टेबल था मुहासबा, तालीम और मुहासबा। तो मुहासबा के अंदर जो है वो पहला लफ्ज आ रहा है माजी का हासबा, तो हासबा में हा सीन और बा ये तीन जो है वो इसके मादे के हरूफ हैं, हा सीन और बा, एक अलिफ जो है वो उसमें ऐड हुआ हुआ है। तो ये जो अलिफ ऐड हुआ है इस अलिफ को हम पूरे टेबल में लेकर चलेंगे। तो हासबा का टेबल मेरे साथ दोहराइए, हासबा हासबू हासब तुम हासबना युहासिबु युहासिबूना तुहासिबु उहासिबु तुहासिबूना नुहासिबु हासिब हासिबु लातुहासिब लातुहासिबु मुहासिब मुहासब मुहासबा। इसका एक दूसरा मस्तर यूज किया जाता है हिसाब, मुहासबा भी इसका मस्तर है और हिसाब भी इसका मस्तर है। हुआ हासब हिया हासबत, हुआ युहासिब हिया तुहासिबु, हासबा का माना उसने हिसाब लिया। तो यहाँ पर भी हम मुहासब यूज कर रहे हैं, क्योंकि एक होगा हिसाब लेने वाला और दूसरा वो होगा जिसका हिसाब लिया जाए, तो दोनों का अलग अलग लफ्ज यूज होगा। ठीक है जी, तो इसी हासबा के पैटर्न पर दूसरा टेबल जो हमने जिसकी छह चाबियां देखी थी वो है हाजरा। हाजरा का माना उसने हिजरत की, हाजरा उसने हिजरत की। तो हाजरा के पैटर्न पर आने वाला जो टेबल है इसको दोहराने के लिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा मेरे पास जो सामने नाम आ रहा है फिरोज खान साहब। जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, हाजरा हाजरू हाजरो हाजरता हाजरता हाजर हाजर तो हाजर तो हाजर हाजर तुम हाजर ना हाजर ना यु हाजरो यु हाजरू यु हाजरू ना यु हाजरू ना तो हाजरो तो हाजरू तो हाजरू ना नहीं तो हाजिरू के बाद सामने की बात अपनी बात तो हाजिरू ना नुहाजिरू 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 आगे हजर एजर एजर नहीं हासब से अमर क्या आया था हासिब हासिब युहासिबु हासिब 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 हाजिर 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 हाजिरू हाजिरू हाँ ला हाजिर ला तो हाजिर ला तो हाजिर ला तो हाजिरू ला तो हाजिरू हाँ जी मुहाजिर मुहाजिर हाँ मुहाजिरुन मुहाजिरतुन मुहाजिरुन हाँ मुहाजरुन महाजरुन महाजरतुन महाजरतुन। ठीक है जी, एक बार मैं दोहरा देता हूँ, हाजरा हाजरू हाजरता हाजरतु हाजरतुम हाजरना युहाजिरु युहाजिरूना तुहाजिरु उहाजिरु तुहाजिरूना नुहाजिरु हाजिर
हाजिरू लातु हाजिर लातु हाजिरू मुहाजिर मुहाजर मुहाजरा हुआ हाजरा हिया हाजरत हुआ युहाजिरू हिया तो हाजिरू। ठीक है जी। हाजरा के बाद तीसरा टेबल था हमारे पास अस्लमा इस्लाम तालीम और मुहासबा इस्लाम की बुनियादों में से हैं या कि इस्लाम में बड़ी अहमियत है। तो इस्लाम मस्तर था माजी आया था अस्लमा तो शुरू में हमजा ऐड हुआ सीन लाम और मीम मादे के हरूफ थे सीन लाम और मीम हमजा शुरू में एक ऐड हो गया अस्लमा तो ये अस्लमा को लेकर चलेंगे अस्लमा असलमु असलमता असलमतु असलमतुम असलमना युस्लिमु युस्लिमूना तुस्लिमु उस्लिमु तुस्लिमूना नुस्लिमु असलिम असलिमु ला तुस्लिम ला तुस्लिमु मुस्लिम मुस्लम इस्लाम हुआ असलमा हिया असलमत हुआ युस्लिमु हिया तुस्लिमु और असलमा का माना था उसने फरमा बरदारी की तो फरमा बरदारी किसी की जाएगी तो मुस्लिम फरमा बरदारी करने वाला और मुस्लिम जिसकी फरमा बरदारी की गई। अब असलमा के पैटर्न पर जो दूसरा टेबल हमने छह चाबियां पढ़ी थी वो था अरसला तो अरसला का टेबल करवाने के लिए आई रिक्वेस्ट टू ब्रदर आसिम जिब्रान अली जी आसिम जिब्रान अली साहब जी सर सॉरी दोबारा बताइएगा अरसला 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 अरसलू अरसलता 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 अरसलतु अरसलतुम अरसलना अरसलना युरसिलु युरसिलु युरसिलूना युरसिलूना तुरसिलु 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 तुरसिलूना तुरसिलूना नुरसिलु नुरसिलु युरसल अमर क्या आएगा अरसिल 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 जी माशाल्लाह अरसिल अरसिलु ला तुरसिल जज़ाकुमुल्लाह। एक बार और दोहरा ले मेरे साथ मिलकर अरसला अरसलु अरसलता अरसलतु अरसलतुम अरसलना युरसिलु युरसिलूना तुरसिलु उरसिलु तुरसिलूना नुरसिलु अरसिल अरसिलु लातुरसिल लातुरसिलु मुरसिल मुरसल इरसाल हुआ अरसला हिया अरसलत हुआ युरसिलु हिया तुरसिलु। तो अरसला के बाद अगला टेबल था चौथा इख्तलाफा इसमें मादे के हरूफ हैं खा एक, लाम एक क्वेश्चन है सॉरी एक क्वेश्चन है जी, ये जी, फिर ये जब आप ये कह रहे हैं कि हमजा और हमजा हर एक में यूज होगा जो कि मजीद हुई लेकिन ये मजारे में नहीं यूज हो रहा है। अच्छा मजारे में यूज ना होने की यहाँ पर एक स्पेशल वजह है कि हम बनाते हैं युरसिलु युरसिलूना तुरसिलु उरसिलु तो उर्सिलु में अगर हम हमजा ऐड करें तो दो हमजा इकट्ठे आ जाएंगे ओ अरसिलु आ जाएगा और ये पढ़ना अरबों के लिए मुश्किल था इसलिए इन्होंने यहाँ गिराया कहा कि हम नहीं पढ़ सकते ओ अरसिलु तो उर्सिलु पढ़ेंगे तो फिर बाकियों को भी कहा कि सेम होना चाहिए तो इसलिए हम सब में ही हमजा को ड्रॉप कर दें। तो ये अरबों की मर्जी उनकी जुबान उन्होंने इसको इसी तरीके से पढ़ा तो ये इस केस में यहाँ पर ये मसला है। तो ये सिर्फ मुजारे में जी ये सिर्फ मुजारे में है और सिर्फ इसी टेबल के मुजारे में आ रहा है। जज़ाकअल्लाह। ठीक है जी वैया और चौथा टेबल है इख्तलाफा मादे के हरूफ हैं खा लाम और फा
तो खा लाम और फा के अलावा इस टेबल में हमारे पास एक्स्ट्रा हरूफ हैं, शुरू का हमजा फिर ता, तो शुरू में हमजा और ता जो है इसको इजाफे के साथ लेकर चलेंगे। इख्तलाफा, इख्तलफु, इख्तलफ्ता, इख्तलफ्तु, इख्तलफ्तुम, इख्तलफना, यख्तलिफु, यख्तलिफूना, तख्तलिफु, अख्तलिफु, तख्तलिफूना, नख्तलिफु, इख्तलिफ, इख्तलिफु, ला तख्तलिफ, ला तख्तलिफु, मुख्तलिफुन, मुख्तलफुन, इख्तिलाफुन, हुआ इख्तलफा, हिया इख्तलफत, हुआ यख्तलिफु, हिया तख्तलिफु। इख्तलाफा का माना उसने इख्तलाफ किया, यख्तलिफु वो इख्तलाफ करता है या करेगा, इख्तलिफ इख्तलाफ कर, मुख्तलिफुन इख्तलाफ करने वाला, मुख्तलफुन जिससे इख्तलाफ किया जाए, और इख्तलाफुन इख्तलाफ करना। अब इख्तलाफा ही के पैटर्न पर हमने एक दूसरा टेबल लिया था इत्तखाजा, और ये थोड़ा सा डिफरेंट था कि इसके शुरू में मादे के अल्फाज में हमजा आ रहा था, तो हमजा के साथ ये बन रहा था इत्तखाजा, इत्तखाजा एक हमजा ऐड था, तो हमजा को हमजा के साथ इकट्ठा पढ़ना, यहाँ पर भी वही बात आ गई मुश्किल होने की वजह से इन्होंने हमजा को ता के साथ चेंज कर दिया, तो इत्तखाजा बन गया, दो ता आ गए। अब दोनों ता को मर्ज किया तो फिर ये बन गया इत्तखाजा, उसने बना लिया। तो इत्तखाजा वाला टेबल करने के लिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा, मैं करूं नहीं, मैं अल्फाबेटिक ऑर्डर से चल रहा हूं, तो आपका नाम मेरा ख्याल है वहां फिर आ जाएगा। तो नाम आ रहा है जी मेरे सामने, सिस्टर बिल्कीस बेगम। अस्सलामुअलैकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी, इत्तखाजा आप करवा दीजिए। इत्तखाजू, इत्तखाज, माशाल्लाह। हुआ इत्तखाजा तो मुअन्नस क्या आएगा, हिया, हिया इत्तखाजत, इत्तखाजत जी, और हुआ यत्तखिजु तो मुअन्नस हिया, हिया तत्तखिजु, तत्तखिजु, माशाल्लाह। एक बार और दोहरा लें, इत्तखाजा, इत्तखजु, इत्तखजता, इत्तखजतु, इत्तखजतुम, इत्तखजना, यत्तखिजु, यत्तखिजूना, तत्तखिजु, अत्तखिजु, तत्तखिजूना, नत्तखिजु, इत्तखिज, इत्तखिजु, ला तत्तखिज, ला तत्तखिजु, मुत्तखिजुन, मुत्तखजुन, इत्तखाजुन। हुआ इत्तखाजा, हिया इत्तखाजत, हुआ यत्तखिजु, हिया तत्तखिजु। एक सवाल, इस हवाले से। जी जी प्लीज जी, ये इसका मानी यहाँ लिखा है उसने बना लिया, इसके अलावा भी ये मुख्तलिफ मानी में आता है, अगर कुछ बता दें तो। जी, इत्तखाजा का माना उसने बना लिया, उसने पकड़ लिया, उसने समझ लिया, ये सब मानों में इस्तेमाल हुआ है। कॉन्टेक्स्ट के मुताबिक कभी इसका तर्जमा बना लिया करेंगे, जो है वो इत्तखाजिकुमुल इजला, कुरान में जो इस्तेमाल हुआ है हमने पढ़ा, इत्तखाजुकुमुल इजला, तो वहां पर बछड़े को बना लेने की बात है।
और लेकिन इत्तखज़ा का माना पकड़ने के माना में भी इस्तेमाल होता है, मजबूती से पकड़ लेना। तो आना के माने में भी इस्तेमाल होता है, आना इसके बारे में, आना इत्तखज़ा आना के माना में जी। अभी इस वक्त फौरी तौर पर मेरे सामने कोई मिसाल नहीं है, आपके सामने अगर कोई हो तो शायद मैं उसको नहीं नहीं मैं सिर्फ पूछ रही हूँ। मेरा नहीं ख्याल कि ये आने के माना में है, अगर कोई ऐसा हुआ माना तो मैं इंशाल्लाह आप लोगों के साथ शेयर कर लूंगा ग्रुप पे। जी अच्छा, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अपनाने का मैंने भी आ जाता है इत्तखज़ा में, बनाना अपनाना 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 या बनाना एक ही उस मतलब उसमें आएगा कि उसने इसको अपना लिया या उसने उसको बना लिया। तो जहाँ पर शाको सबाक है उसके मुताबिक जो माना फिट बैठता है फिर वो ले लिया जाता है। ठीक, अच्छा जी, पांचवा टेबल था इस्तगफारा। तो मेरा ख्याल है आप लोगों की बुक्स बंद ही हैं तो सारे टेबल्स आप ही से करवाते हैं। तो अगला टेबल जो है वो इस्तगफारा ईसा बिन हमजा, मेरे सामने नाम आ रहा है। तो इस्तगफारा का टेबल अपनी किताब बंद करके पूरा टेबल एक मरतबा दोहरा, बाकी भी साथ दोहरा लें। ईसा बिन हमजा, ईसा बिन हमजा, आई थिंक शायद आप अटेंडेंस लगा के कहीं आगे पीछे हैं। तो नेक्स्ट हम ले लेते हैं, से हम बाद में करवा लेंगे। सिस्टर हिना तारण जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। इस्तगफारा, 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 इस्तगफारु, इस्तगफरता, इस्तगफरता, इस्तगफरतु, इस्तगफरतु, इस्तगफरतुम, इस्तगफरतुम, इस्तगफरना, इस्तगफरना, यस्तगफिरु, यस्तगफिरु, यस्तगफिरुना, यस्तगफिरुना, अस्तगफिरु, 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 तस्तगफिरुना, अस्तगफिरुना, नस्तगफिरु, नस्तगफिरु, इस्तगफिर, अस्तगफिर, इस्तगफिरु, अस्तगफिरु, ला तस्तगफिर, ला तस्तगफिर, ला तस्तगफिरु, अस्तगफिरु, मुस्तगफिर, मुस्तगफिर, मुस्तगफर, मुस्तगफर, इस्तगफार, इस्तगफार, ता के नीचे ज़ेर है मस्तर में, इस्तगफार, इस्तगफार। अच्छा मुझे सर, अच्छा आपने पॉइंट आउट किया क्योंकि हम गौर नहीं किया था, इस्तगफार वो, और उर्दू में बोल देते हैं हम इस्तगफार, तो वही आदत बनी हुई है हमारी, इसीलिए आदतन उर्दू में तो हम ये भी कहते हैं अस्तगफार करो। नहीं लेकिन अब याद रहेगा सर हमेशा इंशाल्लाह, क्योंकि इधर आपने टोका है तो। तो हुआ इस्तगफारा, मोनस क्या आएगा, हिया, हिया इस्तगफर, इस्तगफरत, इस्तगफरत, माशाल्लाह। हुआ यस्तगफिरु, हिया, हिया तस्तगफिर, तस्तगफिर, तस्तगफिरु। तो हम फिर क्या हैं, हम मुस्तगफिर हैं या मुस्तगफर हैं? हम करते हैं इस्तगफिर हैं, सॉरी मुस्तगफिर हैं। मुस्तगफर कौन होता है फिर? हम अल्लाह से, अल्लाह ताला से करते हैं, इसलिए अल्लाह ताला मुस्तगफर चाहते हैं, तो अल्लाह ताला फिर क्या होंगे, फिर मुस्तगफर होंगे अल्लाह ताला। ठीक हो गया जी, जज़ाकुमुल्लाह। नेक्स्ट सिस्टर हुमैरा ताहिर, इस्तगफरा ही की तरह इस्तकबरा का टेबल बनेगा, तो इस्तकबरा का पूरा टेबल आप दोहरा दें जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्तकबरा, इस्तकबरा, इस्तकबरु, इस्तकबरु, इस्तकबरता, इस्तकबरतु, इस्तकबरतुम, इस्तकबरना,
तकबरना यस्तकबरू यस्तकबरूना तस्तकबरू तस्तकबरू इस्तकबरू अस्तकबरू अच्छा तस्तकबरूना नस्तकबरू लातस्तकबिरू इसका हम बनाएंगे फायर मुस्तकबिरुन मुस्तकबिरुन मुस्तकबरुन जी इस्तकबार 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 और इस्तकबरा का माना उसने तकबर किया जी ठीक है और ये बात हमने की थी कि ये जो इस्तगफरा वाले टेबल हैं इनके मीनिंग्स में जनरली आमतौर पर ये चीज कॉमन है कि इसमें किसी चीज को तलब किया जाता है तो इस्तगफरा में हमने तर्जमा किया था उसने बख्शिश तलब की उसने बख्शिश मांगी तो इस्तकबरा के अंदर फिर माना हो जाएगा मांगने वाला उसने बड़ाई मांगी या उसने बड़ाई तलब की तो मुस्तकबिर वैसे भी हम लोग जब दुआ कोई मांगते हैं तो उसमें भी कोई असअल कहते हैं तो इस तरह से अल्लाह से कोई सवाल ही किया जाता है तो हम इससे याद रखते हैं शायद आप यही बात कह रहे हैं जी जी अस्सला में असअलु नसअलु हम करते हैं तो वहाँ सवाल है तो इस्तगफरा वाले टेबल में भी इस टिप को जहन में रखिए कि जैसे असअलु नसअलु में सीन के साथ आ रहा है तो हम मांग रहे होते हैं तो ऐसे ही इस्तगफरा वाले टेबल इस पैटर्न पर आने वाले जितने भी हैं तकरीबन ऑलमोस्ट सभी में मांगने वाला एलिमेंट पाया जाता है उनके माना में कहना होता है कि उसने बड़ाई मांगी उसने बड़ाई चाही तो मुस्तकबिर तकबर करने वाला जो होता है वो एक्चुअली बड़ा होता नहीं है लेकिन वो बड़ाई चाह रहा होता है कि बाकी लोग उसको बड़ा समझें और मुस्तकबर वो लोग होंगे जिनके मुकाबले में वो खुद को बड़ा समझ रहा है या तकबर कर रहा है तो मुस्तकबिर वो होगा जो तकबर कर रहा है और जिनके सामने जिनके मुकाबले में अपने आप को बड़ा दिखा रहा है वो सारे मुस्तकबर हो जाए ठीक है जी जज़ाकअल्लाह जी शुक्रिया अच्छा जी थैंक यू वेरी मच नेक्स्ट टेबल था हमारा तदब्बरा तो ये वो टेबल है जिसके लिए लाजमी हमने किताब बंद करनी है तो नेक्स्ट नाम है सिस्टर इरम जकरिया तदब्बर तदब्बरू तदब्बरता तदब्बरतु तदब्बर तुम तदब्बरना तदब्बरत यतदब्बरू यतदब्बरूना तदब्बरू अतदब्बरू ततदब्बरूना नतदब्बरू ततदब्बर सिंगल ता आएगी तदब्बर जी ठीक है सिंगल ता आएगी तदब्बर अमर में सिंगल ता आएगी सही अच्छा फिर फेले अमर तदब्बर तदब्बरू ला तदब्बरू और फाइल है मुतदब्बर और मफूल है मुतदब्बिर सॉरी है फाइल और मुतदब्बर मफूल है और गौर करना तदब्बरुन पेश के साथ सॉरी तदब्बरुन ठीक है और हुआ तदब्बरा हिया तदब्बरत हुआ या तदब्बरू हिया तदब्बरू या तदब्बरू तदब्बरू ठीक है दो मरतबा ता जी एक ता वो है जो इसमें ऐड की गई है और एक ता जो मुजारे के साथ जो ऐड होती है तदब्बरू तफालू में भी थी ठीक है दादा इस टेबल में हमने ये गौर किया था कि इसके दो जो अल्फाज हैं जो दो सीगे हैं वो दोनों सेम हैं एक तदब्बरा की जमा तदब्बरू उन सब ने गौर किया
और एक तदब्बर की जमा तदब्बरू, दोनों सेम है, तदब्बरू ये वाला माजी वाला और तदब्बरू ये दोनों सेम है। तो अब हमें पता कैसे चलेगा कि जब ये कॉन्टेक्स्ट में यूज हो रहे होंगे, किसी जुमले में आ रहे होंगे, तो सियाक व सबाक आगे पीछे के मजमून को देखकर हम ये तय करेंगे कि यहाँ पर ये तदब्बरू माजी वाला है या तदब्बरू अमर वाला है। वैसे हुम तद, तो इसमें फेल माजी वाला जमा है, हुम तदब्बर, उन सब ने गौर किया, हुम तदब्बरू होगा तो फिर ये होगा माजी वाला, और अंतुम तदब्बरू होगा तो फिर ये अमर वाला। जी जब हम कई दफा वक्फ कर अरबिक में तो वक्फ करते हैं तो तब भी आखिरी हरफ से हटा देते हैं हरकत, तो इसी तरह सर इसका तो माजी भी जो है आप तदब्बर तदब्बरा और तदब्बर जो फेले अमर है। वक्फ की सूरत में बोलने में तो हट जाएगी लेकिन लिखने में वो मौजूद रहेगी, तो अगर आप बोल रहे हैं तो वहां पर भी इसी तरीके से तय होगा कि जब आप बोल रहे होते हैं तो सामने वाले को मालूम होता है कि आप किसी गुजरे हुए वाक़े की बात कर रहे हैं, या मतलब आप कहते हैं हुआ तअल्लमा व तदब्बर, हुआ तअल्लमा व तदब्बर, उसने सीखा और उसने गौर किया। जी सर, कॉन्टेक्स्ट से पता चल जाएगा, तो कॉन्टेक्स्ट से पता चल जाएगा कि यहाँ माजी की बात हो रही है या ऑर्डर दिया गया। बल्कि उर्दू में भी हमारे कई दफा ऐसे ही आते हैं। अच्छा जी, नेक्स्ट तदब्बरा ही की तरह दूसरा टेबल है तवक्कला। मैं रिक्वेस्ट करूंगा ब्रदर खालिद उस्मान से कि तवक्कला का पूरा टेबल हमें एक मर्तबा पढ़वा दें। सर वालेकुम सलाम। तवक्कला जी, तवक्कलू, तवक्कलू, तवक्कलता, तवक्कलता, तवक्कलतु, तवक्कलतु, तवक्कलतुम, तवक्कलतुम, तवक्कलना, तवक्कलना, यतवक्कलु, यतवक्कलु, यतवक्कलूना, यतवक्कलूना, ततवक्कलु, ततवक्कलु, अतवक्कलु, अतवक्कलु, ततवक्कलूना, ततवक्कलूना, नतवक्कलु, नतवक्कलु, तवक्कल, तवक्कल, तवक्कलु, तवक्कलु, ला तवक्कल, ला ततवक्कल, ला ततवक्कल, ला ततवक्कल, ला ततवक्कलु, मुतवक्किलुन, तवक्किलुन, मुतवक्कलुन, तवक्कलुन, तवक्कल, तवक्कुल, तवक्कुल, काफ पर पेश, बस्तर में काफ पर पेश आएगी, तवक्कुल, तवक्कुल या तवक्कलुन, तवक्कुलुन, तवक्कुलुन, काफ पर मस्तर में पेश होगी, तवक्कुलुन या वक्फ की सूरत में अगर हम छोड़ते हैं तो तवक्कुल आएगा। अच्छा, मुज़क्कर में हुआ तवक्कल है तो मुअन्नस क्या होगा फिर? मुअन्नस होगा तवक्कल तो, तवक्कलत, तवक्कलत, हुआ तवक्कल या तवक्कलत, याद करने के लिए सेंटेंस है अल्लाह तवक्कल, अल्लाह तवक्कल, अल्लाह तवक्कल जी। अच्छा, वैसे हम जो उर्दू में तवक्कल ही कह देते हैं, तवक्कल करना चाहिए, लफ्ज़ वैसे तवक्कुल, मैं तो उस पर अल्लाह तवक्कल कर रहा हूँ तो याद करने के लिए। जी, और हम सारे कौन होते हैं? हम होते हैं मुतवक्किल, हम तवक्कुल करने वाले हैं, और हमें किस पर करना चाहिए तवक्कुल? अल्लाह पर, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर क्या होंगे? मुतवक्कल, जिस पर तवक्कुल भरोसा किया गया है। अच्छा जी, नेक्स्ट तदब्बरा के साथ था तदारसा, तो तदारसा वाला टेबल मैं रिक्वेस्ट करूंगा सिस्टर लुबना हुमैरा से, तदारसा का पूरा टेबल किताब बंद करवा के एक दफा रिपीट करवा दीजिए। सिस्टर लुबना हुमैरा,
जी अस्सलाम वालेकुम सर, हेलो आवाज आ रही है? जी जी सर, तदर तदस सॉरी तदारसा तदारसा तदारसु तदारसु तदारसत तदारस्ता, हाँ जी तदारस्ता तदारस्तु तदारस्तुम तदारस्तुम ना तदारसना जी, तो तदर तदारस तदार रसत लास्ट वाला ना जी, मोनस वाला तदारसत जी जी, यतदारसत यतदारसु यतदारसु यतदारसुना यतदारसुना तदारसु अतदारसु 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 तदारसुना तदारसुना नतदारसु नतदारसु अमर तदारस तदारस जमा तदारसु तदारसु लाततदारस लाततदारस लाततदारसु लाततदारसु मुतदारिस मुतदारिस मुतदारस, यहाँ डैश बुक में लगा हुआ है तो आप इसको डैश ही लें, वैसे बनाएंगे तो मुतदारस ही बनेगा, ठीक है? और मस्तर मस्तर सॉरी सर वैसल में मसरूफ थी थोड़ी, तदारुस तदारुस रा पर पेश आ जाएगी तदारुसुन, ठीक है? एक बार मैं दोहरा देता हूँ, सारे मेरे साथ साथ दोहरा भी लें, तदारसा तदारसु तदारस्ता तदारस्तु तदारस्तुम तदारसना यतदारसु यतदारसुना ततदारसु अतदारसु ततदारसुना नतदारसु तदारस तदारसु लाततदारस लाततदारसु मुतदारिस डैश या मुतदारसुन अगर आप बनाएं टेबल को देखते हुए, और तदारसुन हुआ तदारसा हिया तदारसत, हुआ यतदारसु हिया ततदारसु। तो तदारसा ही के पैटर्न पर दूसरा टेबल है शाबाहा। नेक्स्ट बारी है जी ब्रदर मोहम्मद रमजान सिकंदर, तशाबहा का टेबल करवा दीजिए रमजान सिकंदर भाई। जी सर, ब्रदर मोहम्मद रमजान सिकंदर आप सुन रहे हैं? लॉगिन करके कहीं चले गए हैं। अच्छा, लग रहा है कि कहीं वो लॉगिन करके सॉरी, शायद कोई इंटरनेट डिस्कनेक्ट हो गया था तो ये दोबारा से शुरू है जी। रमजान सिकंदर साहब आ गए हैं? अच्छा नहीं है, तो नेक्स्ट नाम है जी मोहम्मद सुलेमान रजा। मोहम्मद सुलेमान सर, अभी एम चल रहा है, आर बाद में आएगा। ओके ठीक है जी।
मोहम्मद सुलेमान रजा भी नहीं है तो हमारे, अच्छा शायद आ गए जी सुलेमान रजा, आपकी आवाज हमें नहीं आ रही, आपका माइक ऑन है लेकिन आवाज नहीं आ रही। चलें शायद आपके माइक में कोई प्रॉब्लम हो, आप उसको एडजस्ट करें, हम आगे चलते हैं। सिस्टर नगमा, तो काइंडली आप करवा दीजिए जी तशाबहा वाला टेबल। सिस्टर नगमा आई थिंक वो भी कहीं मसरूफ हो गई है। जी, मैं मसरूफ हो गई हूं, सॉरी मेरा अनम्यूट नहीं हो रहा था माइक के अंदर। तशाबहा, तशाबहु साउंड आ रही है सही? जी आ रही है। हेलो, अच्छा जी आ रही है। तशाबहता, तशाबहतु, तशाबहतुम, तशाबहना, यतशाबहा, यतशाबहुना, यतशाबहा क्यों हो गया, यतशाबहु क्यों नहीं, यतशाबहु सॉरी यतशाबहु, यतशाबहुना, ततशाबहु, अतशाबहु, ततशाबहुना, नतशाबहु, तशाबह, तशाबहु, ला ततशाबह, ला ततशाबहु, मुतशाबिह, मुतशाबिहुन, मुतशाबहुन, तशाबह, तशाबह, तशाबह नहीं, तदारसा से मस्तर क्या था? तदारसु सॉरी तशाबहु, तदारसा से क्या था? तदारुस, तदारसु, तदारुस, उस पे आ रहा था। तशाबह से आ जाएगा तशाबहु, तशाबहुन, तशाबहु, तशाबुहुन जी हुआ, तशाबह हिया तशाबहत जी, हुआ यतशाबहु, हिया ततशाबहु, माशाल्लाह। तो अमर, अमर दोबारा बताएंगे इसका प्लीज, मैं एक दफा पूरा दोबारा रिपीट करता हूँ। अमर के साथ दोबारा रिपीट, एक दफा दोबारा रिपीट करते हैं जी हम। तशाबह, तशाबहु, तशाबहता, तशाबहतु, तशाबहतुम, तशाबहना, यतशाबहु, यतशाबहुना, ततशाबहु, अतशाबहु, ततशाबहुना, नतशाबहु, तशाबह, तशाबहु, ला ततशाबह, ला ततशाबहु, मुतशाबिह, मुतशाबह, तशाबुह, हुआ तशाबह, हिया तशाबहत, हुआ यतशाबहु, हिया ततशाबहु। और तशाबह का माना वो हम शक्ल हुआ, वो एक जैसा हुआ, वो यकसां हुआ। तो मुतशाबिह यकसां होने वाला, और मुतशाबह जिसके साथ यकसां हुआ है, जिसके साथ उसने जिसके हम शक्ल हुआ हो। ठीक है जी, जज़ाकुमुल्लाह। हमारा सुलासी मजीद फीही में से जो आखिरी टेबल था सेहतमंद में, वो है इनकलाबा। तो रिक्वेस्ट करूँगे जी डॉक्टर नजीबा आरिफ से कि इनकलाबा का टेबल आप दोहरा दें प्लीज। जी इनकलाबा, इनकलाबु, इनकलबता, इनकलबतु, इनकलबतुम, इनकलबना, यनकलिबु, यनकलिबु, यनकलिबुना, यनकलिबुना, तनकलिबु, तनकलिबु, अनकलिबु, अनकलिबु, तनकलिबुना, तनकलिबुना, ननकलिबु, ननकलिबु, इनकलिब, इनकलब, इनकलिब, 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 इनकलिबु, इनकलिबु, ला तनकलिब जी, ला तनकलिबु,
हुआ इनकलिबु हिया इनकलब नहीं नहीं अभी वो इसम फाइल रहता है ना इसम फाइल क्या अच्छा, होगा मुनकलिब मुनकलिब मुनकलब अच्छा मुनकलब वैसे होगा नहीं यूज अच्छा, नहीं होता मुनकलब इनकलब वो फिरा तो मुनकलिब फिरने वाला मुनकलब वो जो फिरा तो दोनों एक ही हैं तो इसलिए मुनकलब यूज नहीं होता डैश और इनकलाब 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 जी इनकलाब देर है इनकलाब जी वह इनकलाब हुआ इनकलब हिया इनकलबत और हुआ यनकलिबु हिया तनकलिबु जज़ाकुमुल्लाह माशाअल्लाह और इनकलाबा के साथ दूसरा टेबल है जी इनतलाका जी ये आपने दो जुमले और जो बताए थे हमें बुक में तो मुझे लगता है कि सिर्फ तीन ये छह अफाल के जुमले बताए हुए तालीम और मुहासबा इस्लाम की बुनियादों में से हैं इख्तलाफ मत कीजिए इस्तग़फार कीजिए ये आपने दो और भी बोले थे जिसमें कुरान में तदब्बुर कीजिए कुरान में तदब्बुर कीजिए और आपस में तदारुस कीजिए ताकि अल्लाह की जानिब बेहतर हो इंकलाब सर हमारी ब्रेक कब स्टार्ट होगी बस ये आखिरी टेबल है वो करके तो उसके बाद हम ब्रेक कर रहे हैं जिसने फेरा जिसको फेरा भी तो यहाँ यानी मफूल आ जाएगा ना जिसने नहीं, फेरा का तो माना है वो इनकलाबा का माना है वो फेरा सिस्टर इरम जकरिया लगता है आप किसी कारखाने में शायद पीछे कोई मशीनें चलने की आवाज आ रही है किसी फैक्ट्री वगैरह में नहीं सर कुकर चल रहा था सॉरी अच्छा जी इन तलाका का टेबल करना है जी ब्रदर रिजवान यूनुस इन तलाका इन कलाबा के पैटर्न पर जी इन कलाबा बोला आपने इन तलाका वो चला जो दूसरा छह चाबियां लिखी हुई है इन तलाका इन तलाका इन तलकु इन तलकता इन तलकतु इन तलकतुम इन तलकना किया इन तलकत यंतलिकु यंतलिकुना तंतलिकु अंतलिकु तंतलिकुना ननतलिकु तंत हिया तंतलिकु इन तलिकु ला तंतलिक ला तंतलिकु मुंतकिलुन मुंतकलुन मुंतकलुन मुंतलिकुन और मुंतलकुन इंतलाब और इसका मत इनकलाब इंतलाब इनकलाब की तरह इंतलाब तो यहाँ बुक में इंतलाका का इसम मफूल दिया गया है मुंतलापन लेकिन इसके मफहूम को अगर देखें तो इंतलाका वो चला वो खुद चल रहा है तो मुंतलिकुन चलने वाला मुंतलापन वो जो चला तो दोनों एक ही हैं तो इसका इसम मफूल भी मेरे ख्याल से डैश ही होना चाहिए मुंतला लेकिन चला तो अपने लिए चला उसका असर किसी और पर नहीं चला तो किसी दूसरे पर असर नहीं पड़ रहा तो बहरहाल ये एक आप कह सकते हैं कि आपको नमूने के तौर पर दे दिया गया है कि अगर बनाएंगे तो मुंतलाकुन मुनकलाबुन यूं बनेगा ठीक है जी तो ये हमारे सेहतमंद अफाल अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हुए तो अब हम लेंगे ब्रेक और ब्रेक के बाद इंशाल्लाह हम वापस आएंगे 7:10 हो रहे हैं तो आई थिंक 7:40 तक हम ब्रेक ले लेते हैं 20 की ब्रेक हम मगरिब पढ़ के वापस आएंगे 7:40 पे और जो बाकी टेबल हमारे अब आगे शुरू हो रहे हैं कमज़ोर हरूफ वाले तो कमज़ोर हरूफ वाले टेबल इंशाल्लाह हम दोहराएंगे ठीक है जी 7:40 पर इंशाल्लाह दोबारा हम शुरू करेंगे سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما امين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته काफी सारे लोग आपके
वापस आ चुके हैं, तो हम टेबल्स जी ये जो हमजा वाले फाल होते हैं जरा उनको क्लियर कर दें, काफी कंफ्यूज होते हैं। हमजा वाले अफाल कौन से वाले जी, उनकी पहचान। अच्छा ठीक है, हम टेबल्स पूरे कर लें आखिर में इंशाल्लाह, इसको मैं नोट कर लेता हूँ, एंड पे हम इसको डिस्कस करते हैं। टेबल हम एक दफा सारे रिवाइज कर लेना फिर करते हैं जी। अब हमने शुरू करने हैं मजीद फी ही वाले टेबल्स, मजीद फी ही के वो टेबल्स जिनमें कमजोर हरूफ आए हैं मादे में, रूट लेटर्स में कमजोर हर्फ हो, तो मजीद फी के टेबल्स कैसे बनेंगे। तो हमारे पास पहला टेबल था 8 बी में, वल्ला यू वल्ली का टेबल, और ये बेसिकली इसकी शद हमें बता रही है कि ये अल्लामा का पैटर्न है। वाओ लाम और या मादे के अल्फाज हैं, दरमियान वाले हर्फ यानी लाम के ऊपर शद आ रही है, तो ये इंडिकेट करता है कि ये अल्लामा का पैटर्न है। और इससे हमने जो टेबल पूरा पढ़ा है वो है वल्ला युवल्ली, वल्ला का माना उसने फेरा। तो रिजवान यूनुस साहब कर चुके थे आखिरी टेबल, इन्होंने किया था। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास नाम नजर आ रहा है जी, सिस्टर शम्मा जामी। जी सर, हदा का नहीं करेंगे पहले हम? हदा। अच्छा, हदा का दिया हुआ है, लेकिन ये हदा जो है ना ये सिर्फ रेफरेंस के तौर पर दिया है कि अच्छा, जिस तरह हदा के एंड पे भी कमजोर हर्फ था तो उसकी एंडिंग्स में जिस तरह के चेंजेस आए थे उसी तरह के चेंजेस जो है वो वल्ला वाले टेबल में भी आएंगे। तो वो हमारा एक्चुअली पार्ट ऑफ द कोर्स नहीं है, वो सिर्फ रेफरेंस दिया गया आप लोगों को समझाने के। तो एक्चुअल जो टेबल है वो हमारा वल्ला है, तो सिस्टर kindly वल्ला का टेबल करवा। वल्ला, वल्लो, वल्लैता, वल्लैतो, वल्लैतुम, वल्लैना, युवल्ली, युवल्लूना, तवल्ली, तुवल्ली, तापर पेश होगी, तुवल्ली, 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 तुवल्लूना, नुवल्ली, तवल्ली मुवल्लन, तवलियतुन, तौलियतुन, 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 और वल्ला हिया, हिया वल्लियात, हिया वल्लत, हिया वल्लत, वल्ला हिया वल्लत, जैसे था हुआ हदा हिया हदत। तो आखिर वाला जो अलिफ का साउंड था वो ड्रॉप हो जाएगा, उसके साथ ता ऐड हो जाएगी, और हुआ यू वल्ली हिया वल्लियत, वल्ली हुआ यू वल्ली हिया तुवल्ली, तुवल्ली, तुवल्ली जो हम ता वाला बोलते हैं, तुवल्ली और तुवल्ली ये दो जगह यूज होता है, अंता के साथ भी और हिया के साथ भी। नहीं, हिया के साथ दोबारा बताइएगा क्या होगा। तुवल्ली मुजारे में हम करते हैं, युवल्ली, युवल्लूना, तुवल्ली, ये जो तुवल्ली है आप फेरते हैं ये दो जगह यूज हो सकता है, तुवल्ली आप फेरते हैं या तुवल्ली वो औरत फेरती है। अच्छा, माजी का क्या हो जाएगा? और माजी में वल्ला आखिर में अलिफ का आवाज आ रही है जो ये ड्रॉप हो जाएगी और इसकी जगह पर ता आ जाएगी, वल्ला से वल्लत, जैसे हमने बनाया था हदा से हदत, दा से दात, ऐसे ही वल्ला से वल्लत आ जाएगा। एक्चुअली होगा क्या कि वल्ला के आखिर में हम ऐड करेंगे ता, तो वल्ला के आखिर में अगर हम ता ऐड करें, एक सेकेंड, वल्ला के आखिर में अगर हम ता ऐड करेंगे तो
ताके ऐड करने की सूरत में क्या होगा, मैं यहाँ लिख रहा हूँ आप देखिएगा, वल्ला था हमारे पास, वल्ला इसके साथ हमने ता ऐड करना है, ता साकिन, तो इसको हम यू लिख लेते हैं, वल्लात। अब क्या हो रहा है कि यहाँ पर ता भी है, ता भी साकिन है, और उससे पहले ये जो अलिफ है ये भी साकिन है, तो अरबों के नजदीक दो साकिन पढ़ना मुश्किल है, इसलिए जो दो साकिन में से जो कमजोर होगा उसको वो ड्रॉप कर देते हैं। तो यहाँ पर कमजोर कौन सा है दो साकिन में से, एक अलिफ आ रहा है और एक ता साकिन, दोनों में से कमजोर कौन सा है? अलिफ। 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 तो अलिफ जो है वो ड्रॉप हो जाएगा, तो ये हमारे पास रह जाएगा वल्लत। ठीक है जी। सर एक एक सवाल है जो आई एम सॉरी कोर्स से मुतालिक नहीं है, लेकिन ये तौलियत बाब कौन सा है जो इसका? अच्छा, तफ़ईल, जो अल्लामा का पैटर्न था ना जी, तालीम, अल्लामा का पैटर्न है, तो इसका मस्तर हमने जो सेहतमंद थे उसमें पढ़ा था तालीम, तालीम जी। लेकिन अगर ऐसा कमजोर आए जिसके आखिर में कमजोर हर्फ हो, तो उसको जब हम अल्लामा के पैटर्न पर लेकर जाएंगे तो उसके जो मस्तर आएगा वो इसी वजन पर आएगा, जैसे यहाँ आया है तौलियतुन, इसी तरह और क्या आता है जक्का से तज़कियतुन, तज़किया हम उर्दू में भी यूज करते हैं, तज़कियतुन, ये भी आखिर में जक्का, आखिर में था जक्का जक्का। दूसरा दिया हुआ नज्जा, तो ये भी आखिर में कमजोर हर्फ है, तो इसका मस्तर भी तंजियतुन इस्तेमाल होता है, यानी ऐसा कमजोर हर्फ जिसके आखिर में, ऐसा टेबल जिसमें कमजोर हर्फ हो और वो कमजोर हर्फ मादे के एंड पे आ रहा हो, उसको जब हम अल्लामा के पैटर्न पर ले जाएंगे तो उसका मस्तर फिर तालीम नहीं होगा बल्कि तौलिया और तज़किया के वजन पर आए। ठीक है, ठीक है जी। तो वल्लाही की तरह दूसरा टेबल है नज्जा, तो नज्जा से टेबल बनाना है, और नाम है मेरे सामने जी रबी अब्बासी। रबी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नज्जा का टेबल करवा दीजिए जी। नज्जा, नज्जाओ, नज्जैता, नज्जैता, नज्जैतु, नज्जैतु, नज्जैकुम, नज्जैना, नुनज्जी। अमर वल्ली से हम रहा था वल्ली, तो नज्जा नज्जी जाएगा नज्जी, नज्जी जमा नज्जाओ, नज्जू, नज्जू देर के बाद पेश आएगी, नज्जी नज्जू, नज्जू लातु नज्जी, लातु नज्जी, लातु नज्जू, लातु नज्जू, मुनज्जी, मुनज्जिन, मुनज्जिन, मुनज्जन, मुनज्जन, मस्तर तौलिया की तरह क्या आएगा, तौलिया तज़किया की तरह क्या आएगा, मुनज्जी, तंजियतुन, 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 एक बार मेरे साथ कर लीजिए, नज्जा, नज्जौ, नज्जैता, नज्जैतु, नज्जैतुम, नज्जैना, युनज्जी, युनज्जून, तुनज्जी, उनज्जी, तुनज्जून, नुनज्जी, नज्जी, नज्जू, लातुनज्जी, लातुनज्जू, मुनज्जिन,
मुनज्जन तंजियतुन हुआ नज्जा हिया नज्जत हुआ युनज्जी हिया तुनज्जी। ठीक है जी। और नज्जा के बाद दूसरा टेबल हासबा वाला पैटर्न था, अल्लामा के बाद हासबा था, तो नून दाल और या के माध्यम से हमने टेबल बनाया था नादा युनादी। अगला नाम है जी नासिर शाहीन लोन। तो नादा वाला टेबल नासिर शाहीन लोन साहेब काइंडली आप करवा दीजिए। नासिर शाहीन लोन। अच्छा नहीं है जी। उसके बाद नाम आ रहा है मेरे सामने जी सिस्टर शबनम नवाज। अस्सलाम वालेकुम सर। सर आवाज आ रही है मेरी? जी जी आ रही है जी। सर नादा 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 नादैता नादैतु नादैता नादैतु नादैतुम नादैतुम नादैना नादैना युनादि युनादि युनादूना युनादूना तुनादि तुनादि उनादि उनादि तुनादूना तुनादूना नुनादि नुनादि। सर फेल अमर है नादी नादी नादू नादू ला तुनादि ला तुनादू मुनादि मुनादिन मुनादिन मुनादन मुनादन जी सर मुनादिन मुनादन मुनादतुन मुनादतुन हुआ नादा जी हिया नादत हिया नादत हुआ युनादि यस सर हिया नादत हिया नादत हुआ युनादि जी सर हुआ नादा जी फ़ाइल माजी में जी हिया नादत जी और फ़ाइल मुजारे में हिया हुआ युनादि हिया तुनादि तुनादि माशाल्लाह। तो नादा का माना उसने पुकारा, मुनादिन पुकारने वाला और मुनादन जिसको पुकारा जाए, और मुनादात है तो इसका एक मस्तर और इस्तेमाल होता है और वह है एक तो हमने पढ़ा है यहाँ पर जो लिखा हुआ है मुनादिन सर नादी करना बस इसमें ये भी है ना इसमें इसमें ये उर्दू में भी वर्ड यूज होता है ना जी उर्दू में जो यूज होता है वो मुनादी करवाना मुनादी करवाना जी उर्दू में तो मुनादी किसी और मानों में यूज हो रहा होता है सर लेकिन कौन सा बताया आपने दूसरा मस्तर इसका एक हमने यहाँ लिखा हुआ देखा है वो है मुनादातुन सर और दूसरा है निदाउन यस सर और इसका दूसरा आप कह रहे हैं कि निदाउन मतलब पुकारना ही है निदाउन। थैंक यू सर। और ये जो हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं मुनादी उर्दू में मुनादी कहते हैं ऐलान करने वाले को ऐलान करने वाला यस सर एक मुनादी ने निदा दी तो वो यही मुनादिन है लेकिन अरबी में जब हम बोल रहे होते हैं तो ये अलिफ लाम के साथ अगर आएगा तो फिर ये होगा अल मुनादी और बगैर अलिफ लाम के होगा तो फिर ये मुनादिन ही होगा दो जेर के साथ या नहीं आएगा यस सर। ठीक है जी। थैंक यू जी जज़ाकुमुल्लाह। थैंक यू सर। नेक्स्ट हैं जी हमारे साथ सिस्टर शाहीन। सिस्टर शाहीन लाका युलाकी नादा युनादी की तरह टेबल बनेगा।
काइंडली आप अगर हमें रिवाइज करवा दें, ये लाका युलाकी सिस्टर शाहीन। सिस्टर शाहीन आई थिंक नहीं। अच्छा जी हैंड रेज रमजान साहब। अच्छा आखिरी नाम है मेरे सामने जो नजर आ रहा है, तस्नीम अहमद। तस्नीम अहमद आई डोंट नो ये ब्रदर हैं या सिस्टर हैं, क्योंकि तस्नीम ब्रदर्स एंड सिस्टर्स दोनों के नाम होते हैं। तो अच्छा ये कर्नल अब्दुल कुद्दूस चौधरी साहब, आपने सर किया टेबल? कोई नहीं, अब्दुल कुद्दूस चौधरी साहब। हाँ जी हाँ जी, नहीं किया। नहीं किया, चले सर आप कर ले, लाका युलाकी पूरा टेबल दोहरा देंगे। ओके, लाका लाका लाकाऊ लाकाऊ लाकईता लाकईतू लाकईतुम लाकईतुम लाकईना लाकईना माशाल्लाह। युलाकी युलाकी युलाकूना युलाकूना तुलाकी तुलाकी उलाकी उलाकी मुलाकिन मुलाकातुन मुलाकातुन माशाल्लाह। हुआ लाका हिया लाकत लाकत माशाल्लाह। हुआ युलाकी हिया ये तुलाकी तुलाकी माशाल्लाह। आपने मस्तर बताया मुलाकातुन, आप बता सकते हैं इसका दूसरा मस्तर क्या इस्तेमाल हो सकता है? जैसे मुनादात से निदा आया था, वैसे मुलाकात से दूसरा क्या आएगा? कोशिश करें जरा। मुहासबा से हिसाब बना था, मुहासबा और हिसाब दोनों मस्तर थे, मुनादात और निदा दोनों मस्तर थे, तो मुलाकात का दूसरा क्या बनेगा फिर उसी वजन पर? कोई और गैस कर सकता है? लिकाउन। जी लिकाउन मुलाकातुन और लिकाउन, जैसे मुनादातुन और निदाउन, मुहासबा और हिसाब, मुलाकात और लिका दोनों मस्तर के तौर पर इस्तेमाल होते हैं। सर एक क्वेश्चन वैसे कोर्स से रिलेटेड है पर इससे आगे कि जैसे कई लोग अरबिक में बोलते हैं खुदा हाफिज के तौर पे अलल लिका जैसे हम इंग्लिश में कहते हैं सी यू सून, हम दोबारा मिलेंगे इंग्लिश में। जब हम किसी से जुदा होते हैं तो हम कहते हैं ओके सी यू, तो ये अरबी में है सी यू इलल लिका, यानी अभी हम मिले हैं इंशाल्लाह हम दोबारा मिलेंगे, दोबारा मुलाकात तक अल्लाह हाफिज। ठीक है जी, अब मेरे सामने तो जो नाम है मुझे लगता है सबने एक एक टेबल कर लिया है। कोई ऐसा है जिसने टेबल एक दफा भी नहीं करवाया? तो हम अगला टेबल उनसे करवाएं फिर। एक्सक्यूज मी सर, मेरा एक दफा नहीं हुआ सर। ये लिखवा का बता देंगे लिखेंगे किस तरह जो आपने दूसरा मतलब बताया? जी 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 मैं बता रहा, इसको लिखेंगे लिकाउन। ठीक है जी। अच्छा जी नेक्स्ट आ रहा है हमारे पास जो टेबल है वो असलमा का पैटर्न है, लेकिन ये स्पेशल है चूंकि इसमें कमजोर हर्फ आ गया है, तो असलमा के पैटर्न पर
हमारे पास मादा था काफ वाव और मीम, तो काफ वाव और मीम के मादे से हमने बनाना है असलमा का पैटर्न। तो असलमा के पैटर्न पर हमने सीन लाम और मीम की जगह काफ वाव और मीम डाल देंगे। तो असलमा में क्या आया था हमारे पास, असलमा, तो सीन लाम मीम की जगह आ जाएगा काफ वाव और मीम, हमजा उसी तरह रहेगा, तो ये बन जाएगा अक्वामा। QC2 में हमने ये बात पढ़ी थी कि कमजोर हरूफ के लिए हरकत मुश्किल है, इसलिए इनकी हरकत ड्रॉप कर दी जाती है या इनकी हरकत जो है वो शिफ्ट कर देते हैं। तो वाव जो है वो हरकत आ रही है वाव के ऊपर, जब उससे पहले, जबकि उससे पहले काफ है जो सेहतमंद है, उसके ऊपर सुकून और जज़्म है। तो हम ये वाव की हरकत यहाँ से हटा देंगे और ये हरकत हम दे देंगे काफ को, ये वाली हरकत इधर आ जाएगी। अब दूसरी बात हमने किसी टू में ये भी पढ़ी थी कि जबर ये चाहता है कि उसके बाद अलिफ आए ताकि पढ़ने में आसानी रहे। तो अब जबर के और कमजोर हरूफ के बारे में हमने ये बात पढ़ी थी कि कमजोर हरूफ एक दूसरे से चेंज होते रहते हैं, तो जबर के बाद ये जो वाव है इसको हम वाव की बजाय अलिफ बना देंगे, तो ये बन जाएगा अकामा। ठीक है जी, तो अकामा जो है वो ये असलमा का पैटर्न है, इस पैटर्न पर जो है वो टेबल बनेगा, लेकिन कमजोर हर्फ आने की वजह से इसमें थोड़ी सी तब्दीली आ गई है। तो ये बनेगा कौन करेगा, रमजान सिकंदर साहब ने मुस्तकिल हैंड रेज किया हुआ है, तो सर आप करवा दीजिए। जी सॉरी, लास्ट टाइम माइक की वजह से मैं कंट्रीब्यूट नहीं कर सका, तो मैं अब करना चाहता हूं। कर दीजिए जी। अकामा, अकामा, अकामू, अकामू, अकमता, अकमता, अकमतु, अकमतु, अकमतुम, अकमतुम, अकमना, अकमना, अकामत, अकामत, ठीक है। युकीमु, युकीमु, युकीमूना, युकीमूना, तुकीमु, तुकीमु, उकीमु, उकीमु, तुकीमूना, तुकीमूना, नुकीमु, नुकीम। अच्छा, ये आखिर में वाव वाला साउंड ना है, इससे सिंगल पेज नुकीमु। जी जी, नुकीमु जी, नुकीमु, तुकीमु, तुकीमु, उसके बाद अकीम, अकीम, अकीमु, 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 ला तुकीम, ला तुकीम, ला तुकीमु, ला तुकीमु, मुकीमुन, मुकीमुन, मुकामुन, मुकामुन, इकामतुन, इकामतुन, माशाल्लाह। और अकामा का माना उसने कायम किया, उसने खड़ा किया, तो मुकीम कायम करने वाला या खड़ा करने वाला, और मुकाम जिसको कायम किया गया या जिसको खड़ा किया गया, और इसी से इकामतुन है। तो इकामतुन का माना फिर क्या हुआ, कायम करना, तो नमाज की इकामत कहा जाता है, यानी नमाज कायम करना, ऐलान करना सब नमाजियों के लिए जो मस्जिद में मौजूद हैं कि आए और नमाज में शामिल हो जाए। अकामा ही की तरह दूसरा टेबल है अरादा। तो अब हैंड रेज वाला ऑप्शन हम यूज करते हैं जी, हैंड रेज करें, जिसका सबसे पहले हैंड रेज होगा उससे हम जो है वो मौका देंगे, टेबल में दोहरवा देंगे सारा। अरादा वाला कौन करना चाहेगा, जी रिजवान यूनुस साहब, अरादा, अरादा, अरादू, अरादैता, अरादैतु, फिर से अरादा, अरादू जी, अरत्ता, अरत्ता, अरत्तु, अरत्तु, अरत्तुम, अरत्तुम, अरदना, अरदना, हिय अरदत, अरादत, अरादत, अरादत आएगा ही जी। मुजारे युरादु, युरीदु, युकीमु की तरह युरीदु आएगा ना, युरीदु, युरीदु, युरीदुना, युरीदुना, उरीदु, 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 तुरीदुना, उरीदुना, नुरीदु,
नुरीदु हिया तुरीदु हिया तुरीदु अमर अरादी अकामा से अमर क्या था अकीम तो अरादा से क्या आएगा फिर अरिद अरिद जी जमा अरीदु या वापस आ जाएगी जमा में वापस आ जाती है आप थोड़ा सा रिलेट करें कुल काला में क्या था कुल और जमा थी कुलू जमा में कमजोर और वापस आ जाता था यहाँ भी ऐसे होगा जमा में अरिद से अरीदु या वापस आ जाएगी जी अरिद अरिद अरीदु अरीदु लातुरीदु और सर इसका वो बनेगा आपके क्या इरादे हैं इरादा इरादा माशाल्लाह तो मुरीदुन इरादा करने वाला मुरादुन जिसका इरादा किया जाए और इरादतुन इरादा करना ठीक है यू जी वेलकम अच्छा जी 9B में हमारे पास उसके बाद था अलका असलमा ही का पैटर्न है लेकिन यहाँ पर कमजोर हर्फ आखिर में आ रहा है तो असल में ये था अलकावा और आखिर में कमजोर हर्फ है और कमजोर हर्फ से पहले वाले हर्फ पर अपनी हरकत मौजूद है जबर उस जबर की वजह से ये जो वाव की जबर थी ये खत्म होकर वाव अलिफ में चेंज हो गया और ये बन गया सॉरी या थी जो या की जबर चेंज होकर अलिफ बन गया तो अल और लिखने में इसको खड़ी जबर के साथ छोटी छोटी या और उसके ऊपर खड़ी जबर अल तो कौन करवाएगा जी अल का टेबल हैंड रेज का ऑप्शन यूज कीजिए जी डॉक्टर नजीबा आरिफ प्लीज अलकाइता हिया तुल्की माशाल्लाह अलकी ला तुल्कु मुल्किन और मुलाकात नहीं वो क्या कहते हैं ये बात मेरे दिल में इल्का हो गई है इल्काउन जज़ाकुमुल्लाह और अल्का ही की तरह दूसरा था जी अवहा और इसके लिए हैंड रेज किया था गालिबन सिस्टर शबनम नवाज ने तो सिस्टर शबनम नवाज अवहा करवा दीजिए खालिद उस्मान साहब नेक्स्ट आपकी बारी है इससे अगला जी आवाज आ रही जी ये है असलमा के वजन पर है और वाओ है ये इसका मादा है औहा औहा औ औ खैता औ जमा जाएगी औहा की जमा जाएगी औ हाउ जबर आएगा ऊपर खड़ा जबर के साथ जी जी ये खड़ा ये सबर आएगा ओ खैना सर इसका फेल मुजारे आएगा यू हुना जमा आएगा यू तू ही तू हुना नू ही और सर इसका फेल अमर है आओ ही हे जस्ट है उसके नीचे जे जी आओ ही
और इसका जमा होगा आउहू आउहू तू ही में भी जो उसके जी ला तू ही ला तू हूँ हूँ ला तू हूँ जी हूँ और सर मोहिन मोहिन इसम फाइल है और इसका इसम मफूल आएगा मोहन मोहन यस सर जी और मस्तर क्या किया था इस तरह बन जाएगा आउन ई हाउन और मुअन्नस बन जाएगा क्या हुआ औ हा से मुअन्नस या मुअन्नसर बन जाएगा इका की तरह इका बना था ना तो इसका बन जाएगा इहाउन ठीक है मुअन्नस क्या बनेगा औ हा से यस सर इसका मुज़क्कर बनेगा पहले फिर माजी में हुआ अलका हिया अलकत और फिर मुजारे में बनेगा हुआ युल्की नहीं आप औहा कर आप औहा वाला टेबल कर रही हैं अलका वाला हो चुका है सर इसमें बन जाएगा सॉरी इसमें बन जाएगा हुआ औहा हिया औहत औहत हुआ यू ही यस सर हुआ यू ही हिया तू ही माशाल्लाह एक बार ये वाला मैं कर लेता हूँ इसमें दो कमजोर हर्फ आ रहे हैं तो एक दफा आप इसको दोबारा रिपीट कर लेते हैं जी अवहा अवहौ अवहैता अवहैतु अवहैतुम अवहैना यूही यूहूना तूही ऊही तूहूना नूही अवही अवहू लातूही लातूहू मुहिन मुहन ईहाउन हुआ अवहा हिया अवहत हुआ यूही हिया तूही जी कोई क्वेश्चन सर एक सवाल जी सर जी जी फेल अम्र में अवही और इसकी जमा होगी अवहू और फेल नहीं में ला तो ही है या तू ही है ता पर जबर पेश है ता पर जबर जो है वो पेश से बदल जाएगी अच्छा सर फेल माजी का जमा बता दें फेल माजी का जमा ठीक है फेल माजी के एंड पे हम क्या पढ़ रहे हैं अलिफ का साउंड आ रहा है औ हा हे ये और हे तो खड़ी जबर है हा पर खड़ी जबर पढ़ रहे हैं औ हा हे पर खड़ी जबर है तो जब जमा आएगी तो जमा में भी हे पर जबर ही पड़ेंगे औ हउ तो औ हउ होगा है ना जी अच्छा खालिद साहब आमना का टेबल आप कर लीजिए खालिद उस्मान साहब बिस्मिल्लाह रहमान रहीम आमना आमना आमनु आमनु अमंता आमंता खड़ी जबर की आवाज आमंता आमंतु आमंतु अमंतुम आमंतुम अमन्ना आमन्ना युमिनु युमिनु हमजा की आवाज आएगी युमिनु युमिनु युमिनुना युमिनुना युमिनु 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 मुमिनुन बेही मुमनुन बिही मीम पर जबर है जी ईमानुन ईमान हुआ आमना हिया आमना हिया आमनत आमनत हिया आमनत जी हुआ युमिनु हिया युतुमिनु हिया तुमिनु अल्हम्दुलिल्लाह
अच्छा जी, अगला तो बड़ा आसान वाला आ गया, तो इस पे तो मेरा ख्याल है सबके हाथ खड़े हो जाएंगे। असलमा की तरह टेबल बन रहा है अनफका, तो अनफका का टेबल रमजान साहब काइंडली आपसे अगले वाला करवाएंगे, ये तो आसान है आपके लिए। कोई और? ठीक जी, जी मैं करूं? जी प्लीज, सिस्टर शमा। अनफका, अनफकू, अनफकू, अनफक्ता माशाल्लाह। और अनफका कमाना उसने खर्च किया। जी रमजान साहेब, अब आ जाइए जी, आप अदल्ला कर लीजिए। अदल्ला युदिल्लु जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अदल्ला, अदल्लु, अदल्लु, अदललता, अदललता, अदललतु, अदललतु, अदललतुम, अदललतुम, अदललना, अदललना, अदल्लत, अदल्लत जी, उसके मुजारे युदिल्लु, युदिल्लु, युदिल्लूना, युदिल्लूना, तुदिल्लु, तुदिल्लु, उदिल्लु, उदिल्लु, तुदिल्लूना, उदिल्लूना, नुदिल्लु, नुदिल्लु, तुदिल्लु, तुदिल्लु। उसके बाद अमर, अदिल्ला, अदिल्ला, अदिल्लु, अदिल्लु, ला तदिल्ला, ला तुदिल्ला, ता पर पेश, ला तुदिल्ला जी, ला तुदिल्लु, ला तुदिल्लु, मुदिल्लुन, मुदिल्लुन, मुदल्लुन, मुदल्लुन, इदलालुन, इदलालुन। माशाल्लाह, अदल्ला का माना उसने गुमराह किया। और किसी टू में हमने पढ़ा था दल्ला या दिल्लु, उसका क्या माना था? गुमराह हुआ, वो गुमराह हुआ, गुमराह हुआ। और अदल्ला का माना उसने गुमराह किया। तो जैसे हमने मिसाल में देखा था, खराजा वो निकला, अखराजा उसने निकाला। तो अदल्ला ही की तरह दूसरा टेबल है अहब्बा। तो अहब्बा का टेबल करने के लिए कौन वॉलंटियर करेगा जी? अहब्बा अदल्ला की तरह की, डॉक्टर साहिबा, डॉक्टर नजीबा आरिफ, अहब्बा, अहब्बू, अहब्बू, अहबबता, अहबबतु, अहबबतुम, अहबबना, अहबब, अहबबत, हिया अहबबत, अहबबत, हिया अहबबत जी, अहब्बा, युहिब, युहिब्बु, युहिब्बूना, तुहिब्बु, उहिब्बु, तुहिब्बूना, नुहिब्बु, हिया तुहिब्बु, हिया तुहिब्बु, अहब्बा, युहिब्बु, उहिब्ब, अहिब्बा, उहिब्ब, अहिब्बा, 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 ठीक, अहिब्बा, अहिब्बु, ला तुहिब्बा, ला तुहिब्बु, मुहिब, मुहिब्बन, मुहिब्बुन, मुहिब्बुन, मुहब्बुन, मुहब्बुन, मुहब, मुहब्बत, इहबाबुन, इहबाबुन, मुहब्बत नहीं बनता इससे? मुहब्बत जो है वो तीन हरफी जो बनता है उससे बनेगा, मुहब्बत, इहबाब, वो उसका मसर है, अहिब्बुन, ये इहबाब है,
माना दोनों मुहब्बुन और एहबाबुन एहबाबुन वैसे इंटरेस्टिंगली मोहब्बत जो तीन हरफी इस्तेमाल होता है ना हब्बा या हब्बू इस्तेमाल होता है हब्बा या हब्बू उससे मोहब्बत आता है और ये लफ्ज क्या बनेगा हब्बा का मीनिंग अहब्बा और हब्बा दोनों का माना एक ही है मोहब्बत करना पसंद करना यहाँ पर वो वाला चीज नहीं है कि उसने मोहब्बत की या उसने मोहब्बत करवाई यहाँ पर दोनों का एक ही माना है अहब्बा वाले में दोनों का माना है उसने पसंद किया रिपीट कर दे एक दफा अहब्बा का या हब्बा का जी अहब्बा का अहब्बा अहब्बू अहबबता अहबबतु अहबबतुम अहबबना आगे भी कर लेते हैं युहिब्बू युहिब्बूना तुहिब्बू उहिब्बू तुहिब्बूना नुहिब्बू अहिब्बा अहिब्बू ला तुहिब्बा ला तुहिब्बू मुहिब्बुन मुहब्बुन इहबाबुन हुआ अहब्बा हिया अहब्बत हुआ युहिब्बू हिया तुहिब्बू तो अच्छा जी आखिरी एक दो टेबल रह गए हैं आता और आदा तो आता का टेबल डॉक्टर साहिबा के साथ दूसरे थे आई थिंक रिजवान यूनुस साहब ने हाथ खड़ा किया था तो रिजवान साहब आता का टेबल कर लीजिए आप सर आता आताऊ आताऊ आतेइता आतेइता आतेइतु आतेइतु आतेइतुम आतेइतुम आतेइना आतेइना या आतत युति युति युतुना युतुना तुति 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 ऊति ऊति तुतुना तुतुना नुति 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 या तुति ठीक है आती आती आतौ आतू जेर है ना जेर के बाद पेश आ जाएगी आती आतू लाताती लातातु लातुती ता पर पेश है लातुती लातुती लातुतु लातुतु और सर ये फाइल में फूल भूल जाता है मोतिन मोतिन मोतन और इतियान इताउन ताउन आखिरी टेबल है जी आदा का किसी ने हाथ खड़ा किया था मैं नाम देख नहीं सका कौन थे आखिरी टेबल कर लीजिए डॉक्टर साहिबा तो माशाल्लाह तैयार हैं हरदम तैयार लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि कोई और आ जाए जी खालिद उस्मान साहब सर प्लीज आजा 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 आजो आजाऊ आजईता आजईता आजईतु आजईतु आजईतुम आजईतुम आजईना आजईना यूजी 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 यूजूना युजूना तुजी तुजी उजी उजी तुजूना तुजूना नुजी नुजी आजी आज आजी आजी ठीक है आजू लातुजी लातुजी लातुजू लातुजू मुजिन मुजिन मोजन मोजन ईजाउन ईजाउन माशाल्लाह हुआ आजा मुअन्नस के लिए आएगा हिया आजत आजत हुआ यूजी हिया तुजी हिया तुजी
अच्छा ये आखिरी नहीं था सही है किस पेज पर है इसकी छह चाबियां वैसे किस पेज पर है पेज नंबर 82 पे अच्छा मैं समझ रहा था ये आखिरी नहीं है अभी हैं और टेबल तो नेक्स्ट कौन है जो हमारे साथ अगला टेबल करेंगे ये है इहतदा यहतदी जी सर जी सर क्वेश्चन है एक क्वेश्चन जी सर जी क्वेश्चन प्लीज अभी हमने आता किया ना जी एक हमने आता पहले भी शायद पढ़ा था वो अता था इन दोनों में फर्क को समझ लें अंकुरिया मेरा सॉरी वो था अता और ये है आता दोनों में फर्क है थोड़ा थोड़ा नहीं काफी सर है वो था अता इसका माना था वो आया और ये है आता इसका माना है उसने दिया अता किया ठीक है ये था अता और इसका मुजारे बन रहा था याती जबर के साथ और इसका मुजारे बन रहा है पेश के साथ युक्ति ये है अता याती दौराबा का पैटर्न और ये है आता युक्ति असलमा वाला पैटर्न है ये ठीक है मादे के अल्फाज वही हैं जो उसमें थे वहां पर भी हमजा ता और या था यहाँ पर भी हमजा ता और या है तो लेकिन जो है वो पैटर्न टेबल चेंज होने की वजह से यहाँ पर वो खत्म हो गया यानी अलिफ जो शुरू में हमजा इसके ऊपर खड़ी जबर आ गई या इसको हम मद की सूरत में लिखते हैं तो ये आता युक्ति बन सर अता का फेल अमर क्या था अता का फेल अमर बन रहा था ईती अता का फेल अमर बन रहा था ईती और आता का फेल अमर हमने क्या पढ़ा आती जो हम दुआएं मांगते हैं रब्बाना आतीना फिद दुनिया ठीक हो गया जी तो जी आई थिंक सिस्टर हुमैरा आप जी मैं इहतदा का जी इहतदा इहतदौ इहतदैता इहतदैतु इहतदैतुम इहतदैना यहतदी यहतदूना तहतदी इहतदी तहतदूना नहतदी इहतदे इहतदौ ला तहतद इहतदू इहतदी इहतदू जी ला तहतदे ला तहतदू मुहतद मुहतदिन मुहतदिन मुहतदन इहतदाउन इहतिदाउन इहतिदाउन हुआ तो इहतदा या इहतदत इहतदत हुआ यहतदी हिया तहतदी हिया तहतदी जज़ाकुमुल्लाह शुक्रिया जी सुलेमान रजा साहेब क्वेश्चन है या नेक्स्ट बारी के लिए आपने तैयारी की है सुलेमान रजा साहेब क्वेश्चन है या अगला टेबल है जो भी है आप शुरू कर दें इब्तावा इहतदा की तरह सुलेमान रजा मैं कर देता हूं जी याकूब जी जी सर याकूब साहब प्लीज इब्तावा इब्तागा इब्तागाउ इब्तागैता इब्तागैतु इब्तागैतुम इब्तागैना यब्तगी यब्तगु यब्तग तब तबता तबतगी नहीं यब्तगी की जमा क्या आएगी यब्तगी यब्तगी यब्तगुना यब्तगुना तबतगी तबतगी अबतगी तबतगुना नबतगी माशाल्लाह इब इब इब्तग
इब्तगाउन माशाल्लाह हुआ इब्तगा हिया इब्तगी इब्तगत इब्तगत हुआ यब्तगी हिया तब्तगी माशाल्लाह। अच्छा ऑनलाइन होने की वजह से आप लोगों को गिफ्ट नहीं दे पा रहे, तो अगर आप लोग लाइव हम आमने सामने होते तो आपको आ देना जो है ना जी, यही बहुत बड़ा गिफ्ट है सर। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी नेक्स्ट है जी हमारे पास इत्तका का टेबल है, टाइम भी हमारा हो चुका है, बस आखिरी दो तीन टेबल है, तो या तो मैं ज्यूम करूँ कि आप लोग टेबल दोहरा लेंगे, तो अभी हम 5-10 मिनट आपके कोई क्वेश्चन ले लें। आप लोग क्या कहते हैं, टेबल्स पूरे दोहराए जाएं या क्वेश्चन करने हैं कोई, तो एक दो क्वेश्चन थे हम उनको एड्रेस कर लें। जी सर हैं कुछ डाउट्स हैं वर्कबुक में क्या कोई प्रॉब्लम। अच्छा तो आई थिंक ये आखिरी जो तीन लेसन्स के टेबल हैं ये आप दोहरा लीजिए अपने तौर पर, आपका जो सैंपल क्विज आएगा उसमें आपको थोड़ा सा अंदाजा हो जाएगा कि टेबल जो है वो आपसे पूछे जा सकते हैं कोई भी, और ये टेबल्स आपके ज्यादा फोकस होगा मजीद फीही के टेबल्स पर, और लेकिन कुछ टेबल्स आपके यहाँ से भी आ सकते हैं जो आपकी छह चाबियां आयात वाले पोर्शन में एंड पे दी गई हैं, छह छह चाबियां, तो इनको भी आप जो है ना वो दोहरा लीजिएगा ताकि आप बिल्कुल अजनबियत महसूस ना करें, कहीं ऐसा ना हो कि आप कहेंगे ऐसा तो हमने कोई पढ़ा नहीं, तो यहाँ पर भी टेबल्स दिए हुए हैं उनको भी देख लीजिएगा। सर सलासी मुजर्रद के आखिर पे जो बोला गया करोमा और हासेबा वो नहीं आएंगे। तो अब हम जी सर ये एक क्वेश्चन ले लेते हैं। जी सर सर मैं बोलूं क्वेश्चन? जी जी बोलिए बोलिए। जी सर सर ये एक पेज नंबर 29 वर्कबुक पे है, ये एक फेल है ये फातहा के पैटर्न पे, इसका मादा है स्वाद बेर अलिफ, मुझे ये नहीं मिल रहा, ये कमजोर में आ जाता है फातहा के में, लेकिन मुझे इसका नहीं वो, काइंडली थोड़ा इसको गाइड कर दीजिए। आइन दाल और वो ये इख्तलाफा के पैटर्न पे है, ये पेज नंबर 27 पे मुझे नहीं कर सक रही है। कौन सा दूसरा कौन सा बताया सर? मादा लिखा हुआ है, पहला जो मैंने बताया है वो फातहा के पैटर्न पे स्वाद बे और अलिफ है, गालबन तो हमजा है या अलिफ है, तो इसको जी सर दूसरा बताइए, ये तो लिखा हुआ है आपको नजर आ रहा होगा। सर आइन दाल और वो है, पेज नंबर 27 है वर्कबुक की, इसका इख्तलाफ के पैटर्न पे है, तो मैं बना रही हूँ, ये वीक में आ जाता है उसमें कमजोर मजीद फी में आ जाता है, लेकिन मेरे से नहीं बना। ठीक है बुक में भी नहीं मुझे मिला ना। ठीक है ये बनेगा आपका सौबा फतहा का पैटर्न है, तो फतहा से मुजारे क्या आया था, फतहा यफ्ताहू, फतहा यफ्ताहू, इससे अगर मैं कहूँ कि सौबा से बनाना है तो क्या फिर बनेगा? सर फेल मुजारे काइंडली बोलिए ना। सौबा यस्बाउ ठीक है जी, और अमर क्या आ जाएगा फिर इफ्ताह की तरह, अमर क्या आ जाएगा, अमर क्या बनेगा? इस्बा और इसका इस्म फाइल फिर क्या बनेगा, इस्म फाइल फतहा से क्या बना था, फातिहुन, तो इसका फा की जगह स्वाद आ जाएगा, अलिफ बाकी रहेगा, तो ये बन जाएगा साबिउन, और इसम मफूल इसका, इसम मफूल इसका आई थिंक यूज नहीं होता। ठीक है और
मस्तर इसका क्या दिया गया है, सब अन्य सबु अतन हो गई थी वर्कबुक में कह रही है जी। कौन सा पेज है जी, काइंडली बता दीजिए वर्कबुक का कौन सा पेज है। 29 अच्छा ये वाला क्लियर हो गया, सबा वाला क्लियर हो गया, तो दूसरे पे आए। दूसरा सर है आइन दाल और वाव, इसका मादा है और तालाफा के पैटर्न पे है। सबा वाला क्लियर हो गया, सबा वाला क्लियर हो गया। थैंक यू। चले अब आ जाते हैं जी इस पर के आइन दाल। मस्तर थोड़ा एक मिनट में लिखता हूँ। मस्तर इसका आ जाएगा सब उन होना चाहिए मेरे ख्याल से। अच्छा जी ये लिखा हुआ जी कि ये इख्तलाफा, इख्तलाफा सब उन जी। सर काइंडली फेल अमर जी दोबारा बता दें। फेल अमर जी सर इस बा अलिफ जेर स्वाद बेजबर और ऊपर हमजा अलिफ के इस बा। सर इसका अच्छा, मसल जो है सुबह दिया हुआ है, सुबह दिया हुआ है। Yes, वो आगे हमजा है एंड पेन। सर सर स्वाद पर जबर है और बे पर पेश है सबू उन। अच्छा स्वाद पर जबर बे पर पेश और सबू उन। हाँ स्वाद पे भी पेश है, बे पे भी पेश है, आगे फिर जज़्म है वाव पे और फिर हमजा। एक्चुअली मस्तर डिफरेंट हो सकते हैं, तो सब उन सबू उन सबू उन ये सारे हो सकते हैं इसके मस्तर। बहरहाल जो अगर आपके बुक में दिया गया है तो बस उसी को आप जो है ना वो रेफरेंस रखिए। ठीक है जी अब आ जाएं इसका मतलब क्या है सबून का, बेदीन होना, दीन छोड़ना, साबी उनको कहा जाता था ना जो दीन छोड़ दें। अच्छा इख्तलाफा वाला जो है जिन सिस्टर ने क्वेश्चन उठाया था अगर वो मुझे जवाब दें, इख्तलाफा में मादे के अल्फाज कौन कौन से हैं, हुरूफ मादे वाले कौन कौन से हैं इख्तलाफा में। इसमें अलिफ और ते एक्स्ट्रा होते हैं, अलिफ और ते वाले फिर क्या हो गए इसमें इख्तलाफा में। मादा हो गया खे लाम और फे दा इत्तदा इत्तदा, तो ये बन जाएगा फिर इत्तदा की तरह बन जाएगा ये इत्तदा जैसे अभी हमने प्रैक्टिस की है इहतदा यहतदी, अमर बन जाएगा इहतदी और इस्म फाइल बन जाएगा मुतदिन, इस्म मफूल बन जाएगा मुतदन और इहतदा से मस्तर क्या बनाया था हमने इहतदा से सर इहतदा यहतदी देख सकती हैं इहतदाउन बनाया था इहतदाउन। तो बस सिंपल है हा की जगह पर सिर्फ क्या आ जाएगा आइन आ जाएगा, तो ये बन जाएगा इसका इहतदाउन की जगह आइन आ जाएगा ठीक है जी। ठीक है थैंक यू सर जज़ाकअल्लाह वेलकम। सर इसी सफे पर इससे ऊपर है एन स्वाद ये मादा है स्वाद और जी इसको कैसे इसको प्रोनाउंस कैसे करेंगे आगे आपको दिया गया है ना कि किस पैटर्न पर बनेगा वो भी दिया होगा, वो क्या है दाद दिया गया है दाल दिया हुआ है उसको क्या वो क्या कौन सा पैटर्न जी हदा वाला पैटर्न है ना
हदा वाला अच्छा हदा या से अमर था एह दी तो इससे क्या बनेगा अदा यह दी का इसम फाइल क्या था आदिम हादिम इसम फाइल हादिम तो इसका क्या बनेगा आसिम वो जो शायर लोग अपना तखल्लुस करते हैं आसी क्या माने आसी का गुनाहगार और तो आसी जो है वो यही है आसिम और इसका इसम मफूल आई थिंक सो यूज नहीं होता वैसे अगर बनाना हो तो क्या बनेगा हादिम का इसम मफूल क्या बना था माशियुन महदीयुन तो आसिन से क्या बनेगा माशियुन मासियुन मासियुन और इसका मस्तर क्या है इसियान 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 ये टेक्स्ट बुक में पेज 64 पे दिया हुआ है ये इसकी छह चाबियां तो ये और कोई किसी का क्वेश्चन सर हमारा पेपर जो है वो टेक्स्ट बुक बेस्ड होगा या वर्क बुक बेस्ड होगा क्योंकि वर्क बुक में कुछ ऐसी चीजें हैं जो टेक्स्ट बुक में नहीं भी हैं टेक्स्ट बुक बेस्ड होगा इंशाल्लाह और इस तरह से होगा कि इंशाल्लाह आपको कोई चीज रटनी नहीं पड़ेगी टेबल्स के अलावा टेबल्स तो आपको याद करने ही करने हैं बाकी जो शरह की बातें हैं या असबाक दुआ और प्लान वगैरह वो आपको रट्टे लगाने की जरूरत नहीं है आपको आयात दी जाएंगी उन आयात ही के अंदर से आपको जो पैसेज आयात का होगा उसी में से जस्ट अगर आपको तर्जुमा आता हुआ तो आप उसका जो क्वेश्चन है उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकेंगे इंशाल्लाह तो इंशाल्लाह कल आपको एक मिनट क्विज आपके साथ शेयर कर लेंगे बना हुआ है वैसे लेकिन उसको एक दफा रीचेक करके ताकि कोई ऐसा क्वेश्चन ना जाए जिससे आप लोगों को कंफ्यूजन हो तो कल इंशाल्लाह आपके साथ शेयर कर लेंगे मिड क्विज सैंपल जी सर 39 पेज पर एक है दाल रे और हमजा जी इसका मुझे नहीं पता और दाल दाल रे और हमजा में हमने आखिरी आयत आखिरी असबाक में पढ़ा था लफ्ज क्या पढ़ा था और बताया था कि ये तदारसा का पैटर्न है जी सर ठीक है तो तदारसा के पैटर्न पर हमने इसको बनाना है मादे के इसके अल्फाज हैं दाल रा और हमजा तो अब दाल रा और हमजा को दाल रा और सीन से चेंज कर देना तो दाल रा और सीन में दाल और रा तो यहाँ भी है इधर भी और दाल रा और या इधर भी है इसका मतलब है सिर्फ एक सीन चेंज होगा तो तदारसा के सीन की बजाय हमजा लगा दे तो क्या बन जाएगा ये छह चाबियां अगर हम यहाँ पर लिखें तो क्या बनेंगी ये बन जाएगा माजी आ जाएगा इसका तदारा मुजारे आ जाएगा या तदारा और अमर आ जाएगा तदारा और इसम फाइल आ जाएगा तदारीउन मुतदारीउन और इसम मफ़ऊल इसका नहीं इस्तेमाल होता आमतौर पर और मस्तर आ जाएगा दारुन लेकिन सर इसमें मस्तर दिया हुआ है इदारा उस पे आ जाते हैं
वो दिया गया है लेकिन आप उसको छोड़ दें क्योंकि उस पे काफी सारी जो है ना वो चेंजेस थी, क्योंकि तदारा है तो ता और दाल एक जैसे, देखिए ये था तदारा, तो अब ये दाल और ता एक जैसे हैं, मतलब तजवीद के हवाले से अदायगी इनकी एक ही जगह से होती है जी। तो इस वजह से इस जो ता थी इस ता को इन्होंने चेंज कर दिया दाल में, तो ये बन गया ददारा। अब दो दाल आ गए तो जब दो हरूफ एक जैसे इकट्ठे आए तो मर्ज कर देते हैं, तो क्या बन जाएगा, मर्ज करके शद आ जाएगी और ये बन जाएगा दारा। जब शद होती है तो शद में गोया दो हरूफ हैं, पहला साकिन है और दूसरे पर हरकत है, और अरबों का ये मसला है कि वो साकिन हर्फ से नहीं पढ़ सकते, उस मजबूरी को हल करने के लिए शुरू में ये हमजा ले आते हैं, तो ये बन जाएगा इदारा। इसका फिर मुजारे बन जाएगा यदारा, और अमर बन जाएगा इसका इदारा, और इसम फाइल बन जाएगा इसका, मैं आगे पीछे लिख रहा हूं, तो इसका इसम फाइल बन जाएगा मुद्दारिउन, और इसम मफूल नहीं आएगा, और फिर इसका बन जाएगा जो मस्तर है वो बन जाएगा इद्दिराउन। सर सर इसम फाइल क्या है, मुद्दारिउन, मुद्दारिउन असल में जाएंगे आपसे जो रिक्वायर्ड होगा, वैसे ये टेबल आपके क्विज में नहीं देंगे इस तरह के, जिनमें इस तरह की कुछ मजीद एप्लीकेशन है कुछ एडवांस रूल्स की, ऐसे टेबल्स आपके क्विज में नहीं होंगे, लेकिन आप लोगों के अंडरस्टैंडिंग के लिए बता दिया यहाँ पे, बाकी ये चीजें डिटेल से हम इंशाल्लाह अगले लेवल में जाके पढ़ेंगे कि ये कैसे। तो सर हम वर्कबुक में कौन सा वाला लिखेंगे, वर्कबुक में आपके लिए जो इजी हो, मेरे ख्याल में मैं तो ये मशवरा दूंगा कि आप बगैर मर्ज वाला लिखें, तदारा या तदारा वाला लिखें, वो आसान है, उससे आपका वो जो रेफरेंस टेबल है वो उसके साथ रिलेट करना आसान है, तो आप वो लिखें। लेकिन अगर आप ये वाला भी लिख लेते हैं इदारा वाला तो ये भी एक्सेप्टेबल है। ओके जी, सर आपने जो सर आपने एक असा का बताया है ना एन स्वाद से, तो हमारे पास तो एन और से लिखा हुआ है असा यासी ऐसा जी, नहीं तो वो, इसका वो, भी वो होगा आइन से और या, यही है जी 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 जी। रेफरेंस टेबल साथ क्या दिया गया है, असिया नाफरमानी, नहीं इसने हमें तो अस्सी इसमें फसाद लिखा हुआ है, उसने फसाद फैलाया, नहीं नहीं फसाद तो लिखा हुआ है इस, ये जहाँ पर मादा और जिसके साथ लिखा हुआ होगा मादा और बाप, तो बाप में क्या लिखा हुआ है, सी समिया वाला सीन लिखा हुआ है, समिया का पैटर्न, तो अब लगाए समिया आइन के ऊपर जबर, समिया में दरमियान वाले के नीचे जेर और या, आसिया बन जाएगा, आसिया और मुजारे फिर क्या बनेगा, नहीं यासी यासा बन जाएगा, जैसे हमने टेबल पढ़ा है खशिया, खशिया पढ़ा है ना जी जी, खशिया यख्शा इस तरह बन जाएगा आसिया यासा, ठीक हो गया जी, क्लियर है ठीक है जी, पहुंच चुके अमर क्या बन, अमर बन जाएगा इख्शा की तरह बन जाएगा इहसा, इहसा जैसे बना था इख्शा, आसिन और वो दूसरा मफूल नहीं होगा, आसिन हो जाएगा मफूल, अगर बनाएंगे तो क्या बनेगा, माशियुन आसिन मक्षीयुन बना था, तो ये मासीयुन बन जाएगा, ठीक है इसियान मस्तर होगा, इसियान इसियान इसका मस्तर भी इसियान है, नहीं इसका मस्तर कुछ और होगा मेरे ख्याल से, उसियन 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 जी, इसका मस्तर उसियन है, उसियन ठीक है।
ठीक है जी, ठीक है सर, शुक्रिया आपका बहुत। ओके जी, जज़ाकअल्लाह सर। ये अगले हफ्ते इसी वक्त पे होगा टेस्ट, 6 बजे? इसी हफ्ते इसी वक्त पे आप लोगों को शेयर कर देंगे लिंक। और आपको कितना टाइम चाहिए होगा? वैसे सैंपल देखकर आप लोग बेहतर अंदाजा लगा सकेंगे कि इतने ही क्वेश्चंस का टेबल हो तो क्विज हो तो कितना टाइम होना चाहिए। तो बहरहाल हमारी तरफ से जो एक मतलब हमने स्टैंडर्ड रखा हुआ है उसके लिए हम ये करते हैं कि तकरीबन 1.5 आवर 1.5 घंटा हम जो है रखते हैं, 1.5 घंटे का इंशाल्लाह होगा। तो इन केस कोई इमरजेंसी है या कोई आपके साथ इशू है कोई, तो आप बता सकते हैं कि अभी टाइम कम है या नहीं कर सकते, तो आपको कोई एक्स्ट्रा टाइम अगर चाहिए हो तो आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं। मगरब की ब्रेक भी आ जाएगी जी, तो फिर हम जो सॉरी गुड पॉइंट खालिद सर, थैंक यू। हम ये करेंगे कि मगरिब की नमाज पढ़ के फिर शेयर करेंगे ताकि लंबा टाइम इकट्ठा हो, बीच में नमाज की वजह से आपको जो है वो नुकसान ना पड़े। तो मगरिब की नमाज पढ़ के यानी कि 7:30 बजे जो है वो लिंक शेयर कर देंगे और 7:30 बजे आप लोग जो है वो क्विज करेंगे, ठीक है जी? ठीक है, ठीक है। एक्सक्यूज मी सर जी, मुझे ये क्वेश्चन पूछना था कि जो सर जैसे इत्ता हजा है इसको क्या हमजा वाला मजीद फी बोलेंगे? बिल्कुल, हमजा वाला मजीद फी ही बोलेंगे। ओके जी, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। बेस्ट ऑफ लक आप लोगों का, अल्लाह रब्बुल इज्जत ये पढ़ना और हमारा आपके साथ मिलकर पढ़ना कबूल करे और अल्लाह ताला हमें इस कुरान पर अमल करने वाला बनाए, इसके पैगाम को समझकर आगे फैलाने वाला बनाए। अल्लाह हम सब जज़ाकअल्लाह इस आने वाले इम्तिहान में और जिंदगी के और दुनिया और आखिरत के हर इम्तिहान और आजमाइश में सुरखुरु फरमाए, कामयाबी अता फरमाए। जज़ाकुमुल्लाह खैर, आमीन जज़ाकअल्लाह। बस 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 टिकट कर लेते हैं।